जी अब आ रही है जी आवाज मेरी, कैन यू प्रिपेयर मी नाउ? ओके ग्रेट, वेलकम अबोर्ड वंस अगेन वी आर हेयर आफ्टर अ वीक. अ क्विक रिकैप ऑफ व्हाट वी डिस्कस्ड लास्ट वीक एंड देन वी विल बी जंपिंग ऑन टुडेज डिस्कशन. हम लोगों ने लास्ट वीक डिफाइन किया था स्ट्रेटजी को डिफरेंट पर्सपेक्टिव में. वी डिफाइन स्ट्रेटजी इन टर्म्स ऑफ शैंडलर, वी डिफाइन स्ट्रेटजी इन टर्म्स ऑफ ड्रकर, वी डिफाइंड द डिफरेंट एरियाज इन विच द वर्ड स्ट्रेटजी वर्क्स, व्हाट स्ट्रेटजी टेल्स यू. JSW के मुताबिक स्ट्रेटजी क्या है इसको डिस्कस किया हम लोगों ने. देन वी डिस्कस लेवल्स ऑफ स्ट्रेटजी, कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी, बिजनेस स्ट्रेटजी, फंक्शनल स्ट्रेटजी एंड देन वी ऑल्सो हैव ऑपरेशनल स्ट्रेटजी. Corporate strategy deals with the overall scope of the entity, the purpose of the business, the stakeholders, their expectations. Then we discussed business strategy. Business strategy deals with business units, specific business units ke jo maqasid hote hain, they are fulfilled and they are satisfied by business level strategy. For example, Nestle ka ek business unit hai milk and dairy products. Now that business units, that specific business unit want to increase their sales or they want to increase their market share. Now what specific move they could take, what specific dimensions they can explore, ye unki business unit strategy kehlayegi. Like Michael Porter jo hai wo business level strategies ko define karta hai teen broader areas mein. Inshallah hum 6th chapter mein jaake isko discuss karenge. That is cost, leadership, differentiation and focus. Functional strategies are the strategies of specific business functions like marketing, HR, finance, research and development, accounting, information technology, production management. Different jo business functions hai, jab aap unke level pe strategy ko discuss karte hain, that is what we call as your functional level strategy. Strategy ke saath ek side by side concept chalta hai planning ka. Planning is something that is done ahead of time. Plan basically is a detailed document that allow you to define how to bring a strategy to action. Plan jo hota hai ye ek detailed set of guideline hai jo aapko batata hai ki humne kis tarah is strategy ko implement karna hai. R and Anthony define karte hain ki plan ke teen levels hote hain, strategic planning, then tactical planning and then operational planning. Strategic planning jo hoti hai ye long term strategy ko define karti hai. Ideally it define long term strategy. टेक्टिकल प्लानिंग जो होती है आपकी शॉर्ट टर्म स्ट्रेटजी को डिफाइन करती है और ऑपरेशनल प्लानिंग आपके डे टू डे कंसर्न्स होते हैं, जो आपके रोजमर्रा के मामलात हैं, जो आपके रोजमर्रा के कंसर्न्स हैं, उनको हम डिस्कस करते हैं ऑपरेशनल प्लानिंग के अंदर. सो एज फार एज वी आर डिफाइनिंग द स्ट्रेटजी, हाउ वी आर गोइंग टू पुट द स्ट्रेटजी इन टू एक्शन, वहां पर फिर आपको प्लानिंग चाहिए होती है. यू नीड प्लानिंग टू मेक अ स्ट्रेटजी इम्पैक्टफुल. Elements of strategic management process. Last week हमने discuss किया था. It is all about a triangle which we are going to discuss. Strategy position, choice and implementation. Strategy position deals with where we are now. इस वक्त हम कहां पे खड़े हैं? Our current standing. Regarding our environment, regarding our competency, our resources, our capacity, strategic position analysis जो है ये एक इदारे को उसकी strength और उसकी weaknesses के बारे में बताता है. Exactly. Planning, strategy is not a part of planning. No. Strategy is something that is beyond planning. Planning is a course of is a process through which we define how to achieve or how to implement that strategy. मतलब स्ट्रेटजी जो है ये प्लानिंग से बाहर होती है. हाँ, कुछ स्ट्रेटजीज हम प्लानिंग प्रोसेस में डिफाइन करते हैं. देयर आर सम स्ट्रेटजीज व्हिच वी डिफाइन इन प्लानिंग प्रोसेस एंड सम स्ट्रेटजीज आर बियॉन्ड द प्लानिंग प्रोसेस. जैसे इमरजेंट स्ट्रेटजी होती है, आगे जाकर बीसी चैप्टर में हम लोग पढ़ते हैं. स्ट्रेटजीज है वो दो किस्म की होती है, इमरजेंट स्ट्रेटजी एंड इंटेंडेड स्ट्रेटजी. इंटेंडेड स्ट्रेटजी इज अ पार्ट ऑफ प्लानिंग प्रोसेस, what we are destined to do. Emerge का मतलब होता है उभरना. तो emergent strategy is the strategy that erupts. For example, आप decide करते हैं कि एक
फंक्शनल लेवल स्ट्रेटेजी आप डेवलप करते हैं, अपनी सेल्स को आपने बूस्ट करना है एंड यू डेवलप अ फंक्शनल लेवल स्ट्रेटेजी, यू डिफाइन अ मार्केटिंग प्लान। एक कंपनी अपना मार्केटिंग प्लान बनाती है 2017 का, अ कंपनी डिफाइंस देयर मार्केटिंग प्लान 2017, और इस मार्केटिंग प्लान में ये तमाम फोर पीज, इंशाल्लाह आगे जाके पढ़ेंगे मार्केटिंग के टॉपिक में, फोर पीज होते हैं मार्केटिंग के, प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस एंड प्रमोशन। ये चारों पीस जो है वो इदारा डिस्कस करता है अपने मार्केटिंग प्लान के अंदर। लेट्स अज्यूम कि इदारा अपनी प्रमोशन स्ट्रेटजी को डिफाइन करता है इस प्लान में, कि हमने अगले क्वार्टर में कितने डिस्काउंट्स ऑफर करने हैं, या हमने अगले क्वार्टर में कितना बजट डिटरमिन करना है एडवर्टाइजमेंट का। ये उनकी एक प्रमोशनल स्ट्रेटजी, और ये स्ट्रेटजी जो है इसके अगेंस्ट इनका एक गोल डिफाइंड है। ऑब्वियसली हर स्ट्रेटजी किसी ना किसी गोल को अचीव करने के लिए डेवलप की जाती है। इनका एक गोल है कि इन्होंने अपनी जो सेल्स है उसको डबल कर लेना है विद इन द फर्स्ट क्वार्टर। अच्छा, लेट्स सपोज कंपनी अपना प्राइस कट इंट्रोड्यूस करती है पहले क्वार्टर में साल के, और कंपनी अपनी प्राइस को रिड्यूस कर देती है बाय लेट्स सपोज 20% विद अ होप दैट दे विल बी डबलिंग देयर सेल्स इन द मार्केट। एक महीना गुजरता है तो कंपनी को यह अंदाजा होता है, दे रियलाइज कि 20% प्राइस कट इज नॉट वर्किंग। जो सेल का इंक्रीमेंट है उसका कर्व इतना स्टीप नहीं है, सेल बढ़ तो रही है लेकिन उनका ख्याल था डबल हो जाएगी सेल, वो नहीं हो रहा। हार्डली सेल 10% से बढ़ रही है, लेट्स सपोज या सेल अपना 20% तक बढ़ रही है, बट दे वर लुकिंग फॉरवर्ड के सेल 100% ग्रो कर जाएगी, वो नहीं हो रहा। नाउ व्हाट, अब क्या इंतजार करें 3 महीने खत्म होने का और इस स्ट्रेटजी के इंप्लीमेंट होकर डिजास्टर क्रिएट होने का, या फिर कोई रियल टाइम मूव करें? वो रियल टाइम मूव जो है दैट इज व्हाट वी कॉल एन इमर्जेंट स्ट्रेटजी विच इज बियॉन्ड द लेवल ऑफ प्लानिंग। रिमेंबर दिस की पॉइंट, इमर्जेंट स्ट्रेटजी हमेशा प्लानिंग के बाहर फॉल करती है, प्लानिंग के अंदर फॉल नहीं करती। इमर्जेंट स्ट्रेटजी ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन फॉल्स बियॉन्ड द प्लानिंग प्रोसेस। आई होप दिस आंसर्स योर क्वेश्चन। सो फॉर एनी ऑर्गेनाइजेशन, किसी भी इदारे के लिए स्ट्रेटेजिक पोजिशन, जो स्ट्रेटेजी पोजिशन है, ये डिफाइन करती है वेयर वी करंटली आर। बेसिकली हमारा जो पूरा टेक्स्ट है वो बिजनेस एनालिसिस प्रोसेस के गिर घूमता है, अभी हम इस पर डिस्कस करते हैं। पोजीशन, नोइंग योर एनवायरमेंट, अपनी एनवायरमेंट के बारे में जानना, नोइंग योर कैपेसिटी एंड कैपेबिलिटी, आपकी कैपेसिटी क्या है, आपकी कैपेबिलिटी क्या है, एंड नोइंग योर स्टेक होल्डर्स एंड देयर एक्सपेक्टेशन, आपके स्टेक होल्डर्स कौन है और उन स्टेक होल्डर्स की क्या तवक्कोआत है आपसे। ये सारा काम अपना स्ट्रेटेजिक पोजीशन में आप परफॉर्म करते हैं। Now, once you have known your position, once you know where you currently are, आपकी position क्या है, कहां खड़े हैं आप, फिर अगला काम आप क्या करते हैं, आप choices को develop करते हैं, you construct choices, strategic choices बनाते हैं आप, options, what options do we have, अपने resources की बुनियाद पे, अपनी environment की बुनियाद पे, अपने market के overall capacity की बुनियाद पे आप determine करते हैं कि हमारे पास choices कौन कौन सी available है, where can we move into choices, for example, either you can go for some corporate level long term strategies, or you can go for some tactical strategies, or you can go for some growth or development. Different strategies वो आपकी इसके अंदर operate करती हैं, different strategies इसमें आपकी जगह वो काम करती हैं, depending upon the business mode. ये एक एग्जांपल शायद मैंने लास्ट वीक भी कोट की थी कि लेट्स सपोज सुजुकी एक बड़ा मशहूर ब्रांड है ऑटोमोबाइल सेक्टर का, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का। सुजुकी डिफाइन करते हैं दैट दे आर गोइंग टू लॉन्च अ कार दैट इज गोइंग टू कम्पीट बीएमडब्ल्यू फॉर एग्जांपल, और फरारी और मर्सिडीज। तो सबसे पहले तो सुजुकी अपना पोजिशन एनालिसिस करेगा, उनकी एनवायरमेंट क्या है, उनके कस्टमर्स कौन है, उनके पास रिसोर्सेज कितने हैं, उनके स्टेक होल्डर्स कौन है जिनको वो सर्व करते हैं। आफ्टर हैविंग अ डिटेल्ड अंडरस्टैंडिंग ऑफ देयर स्ट्रेटेजिक पोजीशन, दे विल बी एबल टू अंडरस्टैंड कि बीएमडब्ल्यू को कम्पीट करना शायद उनके लिए पॉसिबल नहीं है, इट इज नॉट पॉसिबल फॉर देम टू कम्पीट बीएमडब्ल्यू। ठीक है ना, सो इसका मतलब है कि बीएमडब्ल्यू को कम्पीट करने की जो चॉइस है दैट विल सिंपली बी फिल्टर्ड आउट, उनके पास ना इतने रिसोर्सेज है, ना उनका इतना बड़ा ब्रांड नेम है फॉर एग्जाम्पल, ना उनके पास इतनी बड़ी कस्टमर बेस है, ना उनकी मार्केट में पोजीशन है, तो
चॉइस को किसी भी स्ट्रेटजी को सिलेक्ट करने से पहले अगर आपने अपना पोजीशन एनालिसिस बेहतर किया होगा तो इट विल बी वेरी इजी फॉर यू टू नो वेयर टू गो, राह मिल जाएगी आपको, रास्ता मिल जाएगा। अच्छा, पोजीशन और चॉइस ये दोनों लेवल जो है इसमें अभी तक आप जो कुछ कर रहे हो सब डॉक्यूमेंटेड है, ब्लैक एंड व्हाइट है, अभी सब कॉग्निटिव प्रोसेस है, हवा में, हकीकत में, ग्राउंड रियलिटी में अभी कुछ नहीं आया, देयर इज नथिंग ऑन द ग्राउंड बाय नाउ। इस वक्त तक कुछ भी अभी तक मौजूद नहीं है ग्राउंड रियलिटी के ऊपर। सो व्हाट वी कैन डू इज, हम लोग क्या कर सकते हैं, व्हाट कैन वी डू इज वी कैन नाउ इंप्लीमेंट द स्ट्रेटजी, हम इंप्लीमेंट करेंगे अपनी स्ट्रेटजी को। अच्छा, स्ट्रेटजी इंप्लीमेंटेशन, आवाज नहीं आ रही, आवाज आ रही है जी मेरी? ओके, आफ्ताब साहब प्लीज जरा चेक अपना, चेक योर कनेक्शन प्लीज, इफ यू कैन, इफ यू आर गेटिंग मी। सो इम्प्लीमेंटेशन में फिर आप चीजों को रियलिटी में लेके आते हैं, ग्राउंड पे लेके आते हैं। अच्छा, स्ट्रेटजी इम्प्लीमेंटेशन, जी वीडियो मैंने खुद ही ऑन किया ताकि वो इंटरेक्शन बेहतर हो जाएगी आप लोगों के साथ। तो स्ट्रेटजी इम्प्लीमेंटेशन प्रोसेस जो है दैट डायरेक्टली कॉल्स फॉर चेंज मैनेजमेंट, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर में कोई चेंजेस लेके आएंगे, आप चेंज को मैनेज करेंगे। जो लोग बीएमबीएस पढ़ के आए हैं उन्होंने काफी डिटेल में चेंज मैनेजमेंट और स्ट्रक्चर को पढ़ा होगा बीएमबीएस के अंदर। फिर इसके बाद इसके अंदर एनेबलर्स यूज करते हैं आप, एनेबलर जैसे आईटी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बहुत बड़ा एनेबलर है जो स्ट्रेटजी को इंप्लीमेंट करने में एक बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार अदा करता है। तो बेसिकली दिस पिरामिड हेल्प यू टू कम अप विद सच अ मॉडल जिसे हम स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस कहते हैं। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, इन एनी ऑर्गेनाइजेशन, सबसे बेसिक लेवल पे, एट द वेरी बेसिक लेवल, यू विल फाइंड स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस। इस स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस के ऊपर पाया जाता है बिजनेस एनालिसिस का रोडमैप ऑफ बिजनेस एनालिसिस, और इसके ऊपर मेला पाई जाती है बिजनेस मैनेजमेंट में फिर ऑक्सिलरी सपोर्ट फंक्शंस भी आ जाते हैं। लाइक स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ थ्री एलिमेंट्स, एनालिसिस, पोजीशन एनालिसिस, चॉइस एंड इंप्लीमेंटेशन। बिजनेस एनालिसिस ऑल्सो कवर दिस प्रोसेस एंड सम अदर एक्टिविटीज एज वेल। So business analysis is a combination of 8 different processes. Business analysis is the combination of 8 different processes. ये कौन कौन से हैं ये अभी हम आगे जाकर डिस्कस करते हैं। और business management is the broadest umbrella that cover all the business processes. Business management वो broadest umbrella है जो सारे business processes को cover कर लेती है, encompass कर लेती है। तो बारी बारी हम इन तीनों स्टेजेस को डिस्कस करेंगे और हमारी पूरी किताब, हमारा पूरा जो स्टडी टेक्स्ट है वो इन्हीं तीनों लेयर्स पे डेवलप्ड है। लाइक फॉर एग्जांपल, फर्स्ट 7 चैप्टर्स विल डील विद स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस, स्ट्रेटजी एनालिसिस, स्ट्रेटजी फॉर्मुलेशन, चॉइस एंड स्ट्रेटजी इंप्लीमेंटेशन। पहले 7 चैप्टर्स हमारी किताब के स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस के साथ डिस्कस किए जाते हैं। उसके बाद बिजनेस एनालिसिस के अंदर टोटल 8 कंपोनेंट्स हैं। लेट मी जस्ट शो यू द डायग्राम ऑफ बिजनेस एनालिसिस, मैं आपको बिजनेस एनालिसिस की डायग्राम दिखाऊं। Here it is. This is business analysis. इसके 8 components हैं. This is business analysis. This rectangle shows strategic management. जिसके 3 tiers हैं, position, choice, implementation. Plus 5 tiers और हैं, 5 processes और हैं. Business process change, information technology, project management, फाइनेंशियल एनालिसिस एंड देन ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट पीपल। हमारी किताब के
एक से लेकर सात तक जो चैप्टर्स हैं वो इन तीन टीयर्स में हैं। फिर सेवन चैप्टर का ही कुछ पोर्शन चेंज मैनेजमेंट के ऊपर है, ये भी सेवन चैप्टर में आ रहे हैं। आईटी में पूरा एक टेंथ चैप्टर है हमारा, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इज 15th चैप्टर, फाइनेंशियल एनालिसिस इज इन 8th चैप्टर और पीपल ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट 11 to 13 चैप्टर हमारे एचआर के ऊपर। इसके अलावा अपार्ट फ्रॉम दैट देर आर सम ऑक्सिलरी, ऑक्सिलरी मीन्स सम सपोर्ट, ऑक्सिलरी बिजनेस फंक्शन जो हम डिस्कस करेंगे जस्ट टू सपोर्ट आवर अंडरस्टैंडिंग ऑफ बिजनेस एनालिसिस। फॉर एग्जाम्पल सप्लाई चेन मैनेजमेंट, मार्केटिंग, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन, हाउ टू मेजर ऑर्गेनाइजेशनल परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन, रिस्क मैनेजमेंट। वैसे तो जो रिस्क है इट इज मेड अ पार्ट ऑफ दिस प्रोसेस, लेकिन रिस्क आइडियली इसके अलावा एथिक्स, सीएसआर, ये सारे वो ऑक्सिलरी बिजनेस फंक्शंस हैं जो आपकी बिजनेस अंडरस्टैंडिंग को सपोर्ट करते हैं। तो जो हमारा स्टडी टेस्ट है, आवर स्टडी टेस्ट इज वेरी वेल ऑर्गेनाइज्ड टू मेक यू पीपल एक्वायर ऑल द रेलिवेंट नॉलेज, टू मेक यू पीपल एक्वायर ऑल द रेलिवेंट नॉलेज इन टर्म्स ऑफ नोइंग हाउ बिजनेस वर्क्स, इन टर्म्स ऑफ नोइंग हाउ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन वर्क्स। नॉट द पॉइंट, let's have a quick understanding of this strategic management process first before jumping on elements of strategic management process. Teen johnson scores and whittington ke mutabik business management process na strategic management process ke teen pillars hain. This is that iron triangle: position, choice, implementation. Knowing where you currently stand, what choices do you have? Am I clear? Meri awaaz aa rahi hai thi sabko? Is my voice clear? Haider sahab, check your connection please. Strategic position, choice and then strategy into action. Ye teen tiers hai. Acha, har tier mein ये तो खैर बड़ी क्विक समरी दी गई है, बाकी अब हम अगले आने वाले 6 चैप्टर्स में इन्हीं को डिटेल में पढ़ेंगे। पोजीशन का मतलब होता है मेकिंग एन असेसमेंट ऑन योर करंट लेवल ऑफ परफॉर्मेंस। वेयर डू यू करंटली ऑपरेट, आपकी मार्केट्स क्या है, आपके कंपेटिटर्स कौन है, जी ये आज का टॉपिक है। एग्जैक्टली ये आज का टॉपिक है, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के तीनों पिलर्स, बिजनेस एनालिसिस और स्टेक होल्डर, सॉरी हायरार्की ऑफ मिशन एंड विजन। ये दो तीन बातें हमने आज डिस्कस कर दी। हाँ वैसे हमने इसको क्विकली रिव्यू किया था लास्ट टाइम, बट सम ऑफ द पीपल हैव जस्ट ज्वाइंड, सम ऑफ द पीपल हैव जस्ट ज्वाइंड, तो आई एम जस्ट गिविंग इट अ क्विक रीकैप। ठीक है, आई रिमेम्बर कि हमने इसको पहले डिस्कस किया था, लेकिन कुछ लोगों ने आज ज्वाइन किया है रिसेंटली, तो मैं इसको इसलिए एक जरा थोरो रीकैप दे रहा हूं ताकि जो लोग साथ नहीं है वो भी हमारे साथ आ जाए। अच्छा, फॉर एनी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन पोजीशन कॉल फॉर 3 फैक्टर्स: एनवायरमेंट, रिसोर्सेस और कैपेबिलिटीज एंड स्टेक होल्डर्स एक्सपेक्टेशन। तीन चीजें हैं जो आप पोजीशन एनालिसिस में स्टडी करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है एनवायरमेंट। हमारा सेकंड और थर्ड चैप्टर पूरा एनवायरमेंट के ऊपर है, दो चैप्टर हमने पढ़ने हैं एनवायरमेंट के ऊपर। एनवायरमेंट के तीन लेवल्स होते हैं। एक सबसे ब्रॉडर लेवल होता है मैक्रो एनवायरमेंट। मैक्रो जैसे आप पेस्टल कहते हैं, अगेन बीएमबीएस जो लोग पढ़ के आए हैं उन्होंने सेकंड चैप्टर पूरा पढ़ा होगा एनवायरमेंट के ऊपर, पेस्टल एनालिसिस, पॉलिटिकल फैक्टर्स, इकोनॉमिकल फैक्टर्स, सोशियो डेमोग्राफिक फैक्टर्स, टेक्नोलॉजिकल फैक्टर्स, इकोलॉजिकल फैक्टर्स, लीगल फैक्टर्स, ये इंशाल्लाह मैक्रो का जो पेस्टल मॉडल है ये इंशाल्लाह हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर एक होती है इंडस्ट्री एंड मार्केट एनवायरमेंट, इंडस्ट्री लेवल एनवायरमेंट, और तीसरी होती है माइक्रो एनवायरमेंट।
इंडस्ट्री एनवायरमेंट के अंदर फाइव फोर्सेस मॉडल है, माइकल पोर्टर का डायमंड मॉडल है. इंडस्ट्री इज अ कलेक्शन ऑफ अलाइक ऑर्गेनाइजेशन, ऐसे इदारे जो मिलते जुलते बिजनेस में ऑपरेट कर रहे हैं उसे आप इंडस्ट्री कहते हैं. मार्केट जो है, मार्केट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ, जो आपकी माइक्रो एनवायरमेंट है ये आपकी मार्केट की बेस से बनती है. और मार्केट में चार प्लेयर्स होते हैं, योर कस्टमर्स, योर सप्लायर्स, योर कंपेटिटर्स एंड देर आर सर्टन प्रेशर ग्रुप्स जो आपकी एक्टिविटीज को इन्फ्लुएंस कर रहे होते. सो एनवायरमेंट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फिनोमेना ऑफ योर पोजिशन. एनवायरमेंट से डायरेक्टली निकलता क्या है, अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स, वेयर यू कैन गो, वॉट थ्रेट्स आर देयर विच माइट अफेक्ट योर पोजिशन. एनवायरमेंट डायरेक्टली गिव्स यू डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज एंड डिफरेंट थ्रेट्स. फिर आप इंटरनल असेसमेंट करते हैं. इंटरनल असेसमेंट आपको देती है आपकी स्ट्रेंथ और आपकी वीकनेसेस. और जब आप एक्सटर्नल और इंटरनल असेसमेंट को कंबाइन करते हैं तो आपको मिल जाता है SWOT एनालिसिस, विच इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट मॉडल इन एग्जामिनेशन. स्ट्रेंथ, वीकनेसेस, अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स. और तीसरे लेवल पे जो भी हम इसी चैप्टर में डिस्कस करेंगे, दैट इज स्टेक होल्डर एक्सपेक्टेशन. स्टेक होल्डर कौन होते हैं, उनकी तवक्कोआत क्या होती है, ये तमाम चीजें मिलती हैं. ये पहले पांचों चैप्टर, जैसे सेकंड एंड थर्ड चैप्टर आपके एनवायरमेंट के ऊपर है, फोर्थ एंड फिफ्थ चैप्टर जो है हमारा दैट इज ऑन आवर रिसोर्स कैपेसिटी कैपेबिलिटी. ठीक है, तो पहले पांच चैप्टर 1-5 ये अभी हम डिस्कस करेंगे फर्स्ट चैप्टर में. तो 1-5 चैप्टर आपके पूरे के पूरे जो है वो बिजनेस पोजिशन को, स्ट्रेटेजिक पोजिशन को डिफाइन करते हैं. हुम डू यू सर्व, हु आर योर कंपेटिटर, वॉट इज योर कंपेटिटिव एडवांटेज, वॉट यूनिकनेस यू हैव विच अदर्स डोंट हैव, ये तमाम चीजें हमारी स्ट्रेटेजिक पोजिशन में डिस्कस की जाती. तीन चीजें होती है जैसे भी डिस्कस किया, एनवायरमेंट, स्ट्रेटेजिक कैपेबिलिटी, योर रिसोर्सेज एंड एक्सपेक्टेशंस ऑफ द स्टेक होल्डर. एनवायरमेंट से दो चीजें सामने आती है, थ्रेट्स और अपॉर्चुनिटीज. थ्रेट्स आर द फैक्टर्स दैट कास्ट अ नेगेटिव अफेक्ट ऑन द फर्म्स ऑपरेशन. थ्रेट्स वो चीजें होती हैं, वो डेवलपमेंट्स होती हैं जो आपको रोकते हैं अपने गोल्स को अचीव करने से. एंड अपॉर्चुनिटीज आर द फैक्टर दैट मस्ट बी एक्सप्लॉइटेड बाय द ऑर्गेनाइजेशन टू इंप्रूव देयर एबिलिटी सो दैट दे कैन अचीव देयर गोल. स्ट्रेटेजिक कैपेबिलिटी का मतलब यह है कि एक इदारे के पास अपनी इंटरनल कैपेसिटी क्या है, वट डू दे हैव इंटरनली रिसोर्सेज की सेंस में, फॉर एग्जाम्पल वट गुड दे कैन डू, हाउ कैन दे इंप्रूव देयर स्ट्रेंथ. सो इंटरनल असेसमेंट आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस बताता है, एक्सटर्नल असेसमेंट आपके लिए अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स को लेके आता है. और जब आप दोनों को कंबाइन करते हैं तो ये एक क्लियर कट पोजीशन एनालिसिस बन जाता है. ये इंशाल्लाह हम चौथे और पांचवें चैप्टर में जाके पढ़ेंगे, इंटरनल रिसोर्सेज और कॉम्पिटेंसीज. फिर आती है बात स्टेक होल्डर्स की, क्या एक्सपेक्टेशन है आपके इदारे से, हाउ डू यू ऑपरेट इन द बिजनेस, मिशन स्टेटमेंट क्या है आपकी. अभी इसको डिस्कस करते हैं मिशन स्टेटमेंट को. मिशन स्टेटमेंट के ऊपर क्वेश्चन भी था सितंबर अपना दिसंबर 16 की अटेम्प्ट में, इन द अटेम्प्ट ऑफ दिसंबर 16 देयर वाज अ क्वेश्चन ऑन मिशन स्टेटमेंट. मिशन स्टेटमेंट होती क्या है, इसके पर्पजेस क्या होते हैं, मिशन स्टेटमेंट क्या मकासद सर्व करती है इदारे के लिए. तो मिशन स्टेटमेंट के ऊपर बड़ा एक डिटेल क्वेश्चन था. सो एक्सपेक्टेशंस एंड पर्पजेस डिफाइन दैट व्हाई एन एंटिटी एग्जिस्ट. अच्छा, अक्सर इदारों का जो पर्पज होता है दैट इज नैरो. उनका पर्पज क्या होता है, जस्ट टू एड्रेस द शेयर होल्डर्स नीड. उनका पर्पज क्या होता है, सिर्फ शेयर होल्डर्स की नीड्स को एड्रेस करना. लेकिन आजकल के दौर में इदारों ने अपना पर्पज एक्सपेंड कर दिया. And nowadays organizations have an expanded purpose to address stakeholder needs. देखिए shareholder की जो needs होंगी they will major concern उनका financials होगा. इसी increased profitability, increased dividend, high price of the share. तो जो आपके shareholders होते हैं they are the most significant people definitely. किसी भी इदारे का prime concern जो है वो अपने शेयर होल्डर की नीड को सर्व करना है. लेकिन आजकल का जो दौर है बिजनेस मैनेजमेंट का दैट ऑल्सो मेक यू टू बी अ रिस्पॉन्सिबल कॉर्पोरेट सिटीजन ऑफ द सोसाइटी. ये हमारा पूरा चैप्टर है इसके ऊपर, सीएसआर,
20th चैप्टर पढ़ेंगे हम, उसमें हम देखेंगे कि एक इदारा ऐसा क्या करता है कि वो मुआशरे में अपना एक मयार बरकरार करता है, दे ट्राई टू हैव अ बेटर स्टैंडिंग इन द मार्केट, जिसे वो फिर सस्टेनेबल बिजनेस कहते हैं, इट इज नोन एज सस्टेनेबल बिजनेस। तो किसी भी एंटिटी का पर्पस जो है वो डेफिनेटली स्टेक होल्डर की नीड को और शेयर होल्डर की नीड को मैनेज करना है, बट बियॉन्ड दैट दे हैव टू मीट द फ्यूचर नीड्स ऑफ द स्टेक होल्डर, दे हैव टू मीट दैट द ओवरऑल कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ देयर एंटिटी। सो डन विथ पोजिशन देन वी हैव चॉइसिस। सेकेंड एलिमेंट जेएसडब्ल्यू के मॉडल का है स्ट्रेटेजिक चॉइसिस। Choices can be constructed at corporate level, for example, international level, joint ventures, merger, acquisition, international acquisitions, licensing, ये सारी आपकी corporate level strategies हैं जो international level पे आप apply करते हैं। कुछ business level strategies होती हैं, जैसे Michael Porter का model है, cost leadership, अपनी कॉस्ट को मिनिमाइज करना किसी बिजनेस यूनिट में, या डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएट करना किसी भी बिजनेस के अंदर, या फिर डेवलपमेंट डायरेक्शंस और मेथड्स इदारा अडॉप्ट कर सकता है, दैट इज इंटीग्रेट करना टू बिकम योर ओन कस्टमर और टू बिकम योर ओन सप्लायर। इंटीग्रेशन फॉरवर्ड भी होती है और बैकवर्ड भी होती है। फॉर एग्जाम्पल, एक फैब्रिक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, टेक्सटाइल में कपड़ा बनाते हैं, अगर वो अपने आउटलेट ओपन कर लें, जैसे निषाद है, निषाद फैक्ट्री से निकल के अब आउटलेट में आ गया, निषाद लेलन, ठीक है, दैट इज दे हैव इंटीग्रेटेड इन अ फॉरवर्ड मैनर। अच्छा, एक फैब्रिक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, एक मैन्युफैक्चरर है, वो अपनी करंट पोजीशन से अगर राइट को मूव करें सप्लाई चेन पे, अगले चैनल पे आए, पढ़ेंगे इंशाल्लाह 9th चैप्टर में सप्लाई चेन का पूरा टॉपिक आएगा, सप्लाई चेन में अगले चैनल पे आए तो ये है फॉरवर्ड, और सप्लाई चेन में वो अगर किसी पिछले चैनल पे आ रहे तो ये है बैकवर्ड। जैसे फैब्रिक मैन्युफैक्चरर अगर धागा बनाने लग जाए, यान को मैन्युफैक्चर करे, तो दैट इज बैकवर्ड इंटीग्रेशन। ये तीनों लेवल स्ट्रेटजी थी, हम लोग पढ़ेंगे 6th चैप्टर में इंशाल्लाह डिटेल। ऑल ऑफ दी 3 लेवल्स ऑफ स्ट्रेटजीज विल बी डिस्कस्ड इन द 6th चैप्टर, बिजनेस लेवल स्ट्रेटजीज, कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजीज एंड डेवलपमेंट एंड डायरेक्शन। कहां पर इदारे ने ग्रो करना है, इंटीग्रेट करना है, हॉरिजॉन्टली करना है, या फिर एंडसॉफ मॉडल के मुताबिक, ये वाला मॉडल भी दोबारा 6th चैप्टर में आएगा, एंडसॉफ के मुताबिक 4 किस्म की ग्रोथ स्ट्रेटजीज होती है, मार्केट पेनिट्रेशन, मार्केट डेवलपमेंट, प्रोडक्ट डेवलपमेंट एंड डाइवर्सिफिकेशन। जी अब आप सब दोबारा सुन ले, क्वेश्चन आया है फॉरवर्ड और बैकवर्ड इंडिकेशन में क्या फर्क होता है। देखिए, सप्लाई चेन इज अ चेन ऑफ ऑल द चैनल्स थ्रू विच अ प्रोडक्ट पासिस till it reaches the end consumer. Supply chain हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह 9th chapter में, लेकिन चूंकि इसका जिक्र आ गया है यहां पर, इसको एक दफा क्विक रिव्यू करना जरूरी है। Supply chain उन तमाम channels के combination को कहते हैं, supply chain उन तमाम channels के मजमुए को कहते हैं जिसके ऊपर एक product गुजरता है। Let's assume automobile sector की supply chain discuss करते हैं, automobile industry जो गाड़ियां बनाती, ठीक है, उनकी सप्लाई चेन को डिस्कस करते हैं। ठीक है, अच्छा जी, स्टार्टिंग फ्रॉम वेरी इनिशियल स्टेज, आयरन ओर एक्सप्लोरेशन, स्टील मैन्युफैक्चरिंग, ये आप है, दिस इज यू होंडा, जो रॉ स्टील परचेज करके गाड़ी का फ्रेम तैयार करते हैं। जब आप गाड़ी बना लेते हैं तो फिर आपके आगे डीलर को आप आगे गाड़ी भेजते हैं, डीलर से आगे कस्टमर्स। लेट सपोज ये एक बड़ी सादा सी सप्लाई चेन ड्रॉ किए मैंने, ठीक है, प्रोडक्ट डिफरेंट फेजेस से गुजरता है कस्टमर के पास पहुंचने तक। नाउ अगर बीइंग होंडा कार मैन्युफैक्चरर, अगर आप डीलरशिप के साथ साथ अपने कंपनी ओन्ड आउटलेट भी ओपन कर लें या कंपनी ओन्ड शोरूम भी ओपन कर लें, ना दैट इज गोइंग टू बी नोन एज फॉरवर्ड इंटीग्रेशन। ठीक है,
इसे कहेंगे फॉरवर्ड. आप अपने ऑपरेशनल लेवल से एक अगले चैनल पे आ गए. अच्छा, होंडा ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर होने के साथ साथ आप बैक एंड पे जाके एक स्टील मिल भी लगा लें और आप अपनी फैक्ट्री के लिए स्टील भी खुद बनाएं जैसे गाड़ी की बॉडी बनती है. दैट इज नोन एज बैकवर्ड इंटीग्रेशन. गॉट द पॉइंट? इज इट क्लियर? ओके. सो डिफरेंट वेज हैं डेवलपमेंट के. डिफरेंट वेज में इदारा ग्रो करता है. जैसे ये एक एमसॉफ्ट का मॉडल है, सिक्स चैप्टर में डिटेल में आएगा. असल में अभी वो उसको एक्सप्लेन करने के लिए ऑथर ने क्या किया है कि उसने काफी सारी चीजों को समराइज करने की कोशिश की है. बट द थिंग्स आर डेफिनेटली गोइंग टू बी डिस्कस्ड इन मच डिटेल इन द लेटर चैप्टर्स. तो एमसॉफ्ट का मॉडल अभी आप बेशक यहां पर आप इसे स्किप कर दें, इसे हम सिक्स चैप्टर में जाकर तफसील से पढ़ेंगे. और उसके बाद आखिरी जो डिसीजन होता है हमारा, दैट इज स्ट्रेटजी इनटू एक्शन, इंप्लीमेंटिंग अ स्ट्रेटजी, डूइंग समथिंग प्रैक्टिकली. अभी तक जो हमने किया वो सारी कागजी कार्रवाई है. वट एवर वी हैव डिस्कस्ड सो फार वो सब कॉग्निटिव प्रोसेस है, वो सब कागज के ऊपर है, ब्लैक एंड व्हाइट के ऊपर है. असल काम होता है स्टार्ट यहां से, जब आप इंप्लीमेंट करते हैं किसी स्ट्रेटजी को. व्हेन यू इंप्लीमेंट अ स्ट्रेटजी, द स्ट्रेटजी इंप्लीमेंटेशन प्रोसेस ऑल्सो कॉल्स फॉर थ्री एस्पेक्ट: ऑर्गेनाइजिंग, एनेबलिंग एंड चेंज मैनेजमेंट. ये दोनों फैक्टर्स जो है ये सेवन चैप्टर में है. कॉन्ग्लोमरेट का मतलब होता है अपनी एग्जिस्टिंग इंडस्ट्री से बाहर निकल जाना. जैसे फॉर एग्जाम्पल गार्ड ग्रुप, गार्ड ऑटोमोबाइल पार्ट्स बनाते बनाते राइस फैक्ट्री लगा ली, ये उनकी कॉन्ग्लोमरेट स्ट्रेटजी. कॉन्ग्लोमरेट स्ट्रेटजी मीन्स टू गो बियॉन्ड द स्कोप ऑफ योर करंट इंडस्ट्री प्रोडक्ट डेवलपमेंट. और ये बेसिकली कॉन्ग्लोमरेट एक डाइवर्सिफिकेशन स्ट्रेटजी, नया प्रोडक्ट नई मार्केट. अभी इसको होल्ड पे रखें, इस टर्म को सिक्स चैप्टर का इंतजार करें. सिक्स चैप्टर में तफसील से पढ़ेंगे इस इंशाल्लाह. वैसे कॉन्ग्लोमरेशन का मतलब ये होता है कि आप अपनी करंट इंडस्ट्री से बाहर निकल गए, किसी और इंडस्ट्री के कस्टमर को टारगेट कर रहे हैं विद एन एंटायरली न्यू प्रोडक्ट. जैसे गोरमे करता है, गोरमे ऑपरेट्स ऑन अ कॉन्ग्लोमरेट स्ट्रेटजी ऑफ देयर प्रोडक्ट. लाइक गोरमे बेकर्स एंड कन्फेक्शनर बिजनेस से निकल गए, नाउ गोरमे हैज स्टार्टेड टारगेटिंग द फार्मास्यूटिकल बिजनेस. नाउ गोरमे हैज स्टार्टेड टारगेटिंग केटरिंग बिजनेस. नाउ गोरमे हैज स्टार्टेड टारगेटिंग फार्मेसी. ठीक है, तो गोरमे ने अब कॉन्ग्लोमरेट स्ट्रेटजी को अडॉप्ट कर ली. आई समझ? ऑर्गेनाइजिंग कॉल्स फॉर ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर. सेवन चैप्टर में डिटेल में देखेंगे इसको. एनेबलर, एनेबलर बेसिकली वो फैक्टर्स होते हैं जो किसी भी इदारे को अलाउ करते हैं सो दैट दे कैन सक्सेसफुली अचीव देयर गोल थ्रू एफिशिएंट यूज ऑफ रिसोर्सेज. अपने वसाइल का एफिशिएंट यूज करते हुए एक इदारा जब सक्सेसफुली अपने गोल को अचीव करता है तो उसे हम अनेबलिंग कहते हैं. दैट इज नोन एज अनेबलिंग. जैसे फॉर एग्जाम्पल सबसे बड़ा एनेबलर एक इदारे का होता है टेक्नोलॉजी. द मोस्ट इंपॉर्टेंट एनेबलर फॉर एन ऑर्गेनाइजेशन इज टेक्नोलॉजी. द सेकेंड इंपॉर्टेंट एनेबलर इज फाइनेंस. ये दो सबसे बड़े एनेबलर हैं किसी भी इदारे के. ठीक है, विदाउट इंट्रोड्यूसिंग चेंज, चेंज को मुतारिफ करवाए बगैर यू आर नॉट इन अ पोजिशन टू इंप्लीमेंट द स्ट्रेटजी. स्ट्रेटजी इंप्लीमेंटेशन ऑलवेज रिक्वायर सम चेंज टू अकर. लेकिन आपने अपना एग्जिस्टिंग कोर्स ऑफ एक्शन चेंज करना है. आपने जब कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च करना है फॉर एग्जाम्पल, यू हैव टू चेंज योर एग्जिस्टिंग कोर्स ऑफ एक्शन. तो कोई ना कोई स्ट्रेटजी जो भी आप इंप्लीमेंट करेंगे वो हमेशा किसी ना किसी चेंज को एग्जीक्यूट करेगी. सो वी हैव टू बी वेरी क्लियर दैट हाउ वी आर गोइंग टू मैनेज दैट चेंज, हाउ वी आर गोइंग टू कॉल फॉर दैट चेंज. यहां पे हमने, हेयर वी डिस्कस आवर फर्स्ट अम्ब्रेला, जो हमारी पहली अम्ब्रेला थी. मैंने अभी यहां ड्रॉ की थी डायग्राम. हेयर स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट. अब हम डिस्कस करते हैं स्कोप ऑफ बिजनेस एनालिसिस. लेट्स टॉक अबाउट स्कोप ऑफ बिजनेस एनालिसिस. स्ट्रेटजी का प्रोसेस तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. बट बियॉन्ड दैट वी ऑल्सो नीड टू एड्रेस सम ऑफ द अदर एलिमेंट्स ऑफ द बिजनेस एज वेल. अपार्ट फ्रॉम द स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस जो कि तीन फैक्टर्स में लिंक क्रिएट करता है,
हमें स्ट्रेटजी इम्प्लीमेंटेशन पोजीशन चॉइस और इम्प्लीमेंटेशन के बियॉन्ड जाके हमें दूसरे सपोर्ट फैक्टर्स को भी देखना है. फॉर एग्जाम्पल सक्सेसफुल स्ट्रेटजिक मैनेजमेंट रिक्वायर्स सपोर्ट फ्रॉम आईटी, रिक्वायर्स सपोर्ट फ्रॉम एचआर, रिक्वायर्स सपोर्ट फ्रॉम अदर बिजनेस फंक्शन फाइनेंशियल फॉर एग्जाम्पल पैसा. तो वो जो दूसरे फिर जो की एरियाज हैं, ये टोटल आठ एरियाज हैं, जिसमें से तीन एरिया जो पहला ट्राइंगल है अपना सॉरी रेक्टेंगल है द फर्स्ट रेक्टेंगल इट कॉल्स फॉर स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस. इसके अलावा पांच फैक्टर्स और हैं, इफ यू जस्ट काउंट देम तो पांच फैक्टर्स और हैं जो डायरेक्टली ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रेटेजी को सक्सेसफुल बनाने में इंपॉर्टेंट किरदार अदा करते हैं. और कुछ फैक्टर जो है वो ऑलरेडी ऊपर थोड़े बहुत डिस्कस हो जाते हैं, लेकिन कुछ को बकायदा एज अ प्रोसेस डिस्कस करना पड़ता है. लाइक चेंज एक अपने आप में एक कंप्लीट प्रोसेस है, आईटी अपने आप में एक कंप्लीट एक्टिविटी है, मुकम्मल प्रोसेस है. फिर जब भी आप किसी स्ट्रेटजी को एज अ प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट करते हैं तो उसमें सक्सेस के चांसेस बढ़ जाते हैं. प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एक प्रोसेस है, फाइनेंशियल को मैनेज करना उसके एज अ रिसोर्स फाइनेंशियल को हैंडल करना अपने आप में एक बड़ा कॉम्प्रीहेंसिव प्रोसेस है. फिर ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट पीपल फैक्टर को मैनेज करना ये एक अलग प्रोसेस है. सो बिजनेस एनालिसिस is an umbrella that covers strategic management process as well. And plus, along with that process of managing the strategy, it also allows you to discuss some of the key areas that will make the strategy successful. ये आपकी strategy का process है, और ये वो पांच factors हैं जो आपकी strategy को कामयाब बनाने में important role play करते हैं. These are those factors that are going to make your strategy a success story. And this is something which is which we need to discuss and we need to understand being the students of business management. Now, coming towards position analysis, ka sabse pehla ab jo concept hai wo yahan se start hone ja raha hai. So the potentially speaking, position analysis is going to start from here. Okay? स्ट्रेटेजिक पोजीशन एनालिसिस का जो आगाज है वो यहां से होने जा रहे हैं. सबसे पहले पोजीशन को जानने के लिए इदारे का पर्पस, उसका गोल पता होना चाहिए, उसका मिशन क्या है, उसका विजन क्या है, उसके गोल्स क्या है, उसके ऑब्जेक्टिव क्या है. व्हाई डज एन ऑर्गेनाइजेशन एग्जिस्ट, एक इदारा क्यों दुनिया में एग्जिस्ट करता है, एक इदारे का रीजन ऑफ एग्जिस्टेंस क्या है दुनिया में. इसके लिए फिर हम एक हायरार्की डिफाइन करते हैं. And this is known as hierarchy of objectives, goal, mission, vision, goal, objective. सबसे पहले at the very broader level किसी भी इदारे के अंदर in any organization सबसे पहले उसका vision होता है. Vision is a very far-sighted approach of reality. Futuristic approach होती है. Vision का मतलब है कि आप 8 से 10 साल बाद कहां देखते हैं अपने आप. Vision is a very vague picture of reality. हकीकत की बड़ी धुंधली तस्वीर होती है. It's a very vague or blur picture of reality. Vision is never clear. Vision कभी भी clear नहीं होता. Vision से निकलता है mission. Mission is more concrete. Mission is more clear. Mission is even more refined. Mission is more comprehensive. Like हर इदारे की एक formal mission statement होती है. हर इदारा फॉर्मली डिफाइन करता है अपने मिशन को अपनी मिशन स्टेटमेंट के अंदर. मिशन इज द रीजन ऑफ एन एंटिटीज एग्जिस्टेंस, ओवरऑल पर्पस ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन. एक इदारे का ओवरऑल पर्पस क्या है, एक इदारा दुनिया में क्यों एग्जिस्ट करता है. मिशन स्टेटमेंट चार क्वेश्चंस को आंसर करती है फॉर एनी ऑर्गेनाइजेशन. व्हाट बिजनेस आर वी इन, whom do we serve, what will our business be, what should our business be. ये दो बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है. इसमें ये दो डिफरेंसेस हैं. What will our business be and what should our business be. What business are we in? Overall purpose of the entity, overall scope of the entity. हमारे कस्टमर्स कौन है, हम किनको सर्व करते हैं, हम क्या वैल्यू क्रिएट करते हैं कस्टमर के लिए.
Whom do we serve? And what value do we create for our customers? What will our business be? Hamara business aane wale kal mein kya hoga? Ye aapka target hai, aapka ultimate goal hai. What should our business be? Hamara business aane wale kal mein kya hona chahiye? Should defines ethics. Should defines values, iqdar. Ye wo areas hain jo aap explain karte hain apne business ki understanding mein to let others know ki aapki ethics kya hain, aapki values kya hain, aapki qadre kya hain. Aapki iqdar kya hai? So for any mission, for any organization, a healthy mission statement answers these questions. Achha, mission se nikalte hai aapke goals. Goals are then your overall target for the organization. Overall idare ke targets uske aims hote hain. Goals se nikalte hai objectives. Objectives aur goals mein bhi difference hai, abhi discuss karte hain aage jaake. और फिर ऑब्जेक्टिव से निकलती हैं आपकी स्ट्रेटजीज. लाइक यहां तक वीएन, मिशन, गोल, ऑब्जेक्टिव, ये सारे के सारे कंसर्न जो है ये डिफाइन करते हैं व्हाट को. व्हाट वी आर, व्हाट शुड वी बी, ठीक है जी, एंड देन वेयर वी आर हेडिंग, हम कहां जा रहे हैं, ठीक है, हमारी स्ट्रेटजीज क्या होनी चाहिए. सो लेट्स मूव अहेड नाउ क्विकली, क्योंकि स्टूडेंट्स अब जरा कंप्लेन कर रहे हैं कि ये चीजें हमने पहले भी डिस्कस करनी थी. चलिए, सो मिशन बेसिकली आपका अल्टीमेट पर्पस है, आपका रीजन ऑफ एग्जिस्टेंस है, ये हमने डिस्कस किया था लास्ट टाइम भी. इसके बाद हम लोगों ने गोल और ऑब्जेक्टिव को भी आई गेस डिफ्रेंशिएट कर लिया था. वी डिफ्रेंशिएटेड गोल एंड ऑब्जेक्टिव. स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव जो होते हैं दे आर मोर स्पेसिफिक, मेजरेबल, एग्रीड, रियलिस्टिक एंड टाइम बाउंडेड. ठीक है, फिर हमने इसमें डिस्कस किया था कि ऑब्जेक्टिव की भी आगे फर्दर कैटेगरीज होती हैं. ऑब्जेक्टिव्स आगे फर्दर आपके डिवाइड होते हैं शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव्स में, डिपार्टमेंटल ऑब्जेक्टिव में. कौन डिसाइड करता है मिशन को, गोल्स को, ऑब्जेक्टिव्स को? हु डिसाइड? आइडियली ये डिसीजन होता है टॉप मैनेजमेंट का. आइडियली टॉप मैनेजमेंट इज द की रिसोर्स दैट डिसाइड ऑन द मिशन एंड द मिशन स्टेटमेंट एंड द गोल्स एंड द ऑब्जेक्टिव्स. लेकिन अक्सर प्राइवेट लिमिटेड या पब्लिक लिमिटेड कंपनीज के अंदर जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं दे आर हाईली इन्फ्लुएंस्ड बाय द अदर स्टेक होल्डर्स एज वेल. सो दे हैव टू कीप इनटू कंसिडरेशन द एक्सपेक्टेशंस ऑफ स्टेक होल्डर ऑफ द कंपनी, ताकि वो बेहतर तरीके से मैनेज कर सके अपने गोल्स को, अपने ऑब्जेक्टिव्स को. और कॉर्पोरेट गवर्नेंस एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसे पढ़ेंगे इंशाल्लाह जाके 20th चैप्टर में. कॉर्पोरेट गवर्नेंस का मतलब होता है दैट हाउ ऑर्गेनाइजेशंस आर मैनेज्ड एंड कंट्रोल्ड. तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है. गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स आर ऑलवेज इंपॉर्टेंट फॉर अ बेटर कॉर्पोरेट गवर्नेंस मैकेनिज्म. कमिंग टू अर्ड द ब्रांड न्यू टॉपिक ऑफ टुडेज डिस्कशन, दैट इज स्टेक होल्डर्स एंड स्टेक होल्डर्स एक्सपेक्टेशन. जिन लोगों ने बीएमबीएस पढ़ी है उसमें उन्होंने इन द थर्ड चैप्टर पूरा टॉपिक पढ़ा होगा स्टेक होल्डर्स के ऊपर. हाउ मेनी ऑफ यू हैव स्टडीड बीएमबीएस बाय द वे? कितने लोग बीएमबीएस पढ़ के आए हैं? ओके, नूर साहब ने पढ़ी है बीएमबीएस, और अब्बास साहब ने बीसीबीएस पढ़ी है. वैसे ये पोल हमने लास्ट वीक भी किया था, लेकिन चले जो नए आए हैं उनसे पता लग जाएगा. नदीम अब्बासी ने बीएमबीएस पढ़ी है. एंड एनी अदर? ओके, मिया साहब ने बीएमबीएस पढ़ी है, वेरी गुड. जवेरिया ने भी बीएमबीएस पढ़ी थी, मतलब काफी लोगों ने इट मीन के बीएमबीएस पढ़ी हुई है. चलो, कुछ ने बीसीबीएस पढ़ी है. अच्छा, मियां साहब ने बीसीबीएस पढ़ी हुई है. ओके फाइन, तो कुछ ने बीसीबीएस पढ़ी हुई है. ठीक है, मिशन एंड वीएन स्टेटमेंट हमने आई गेस लास्ट वीक डिस्कस की थी, इफ आई एम नॉट रॉन्ग. हमने काफी डिटेल में पढ़ा था मिशन को और वीएन को. मिशन बेसिकली एक इदारे का रीजन ऑफ एग्जिस्टेंस है, और वीएन एक इदारे का फ्यूचरिस्टिक वीएन है. आने वाले कल में इदारा कहां देखता है अपने आप को? यू कैन जस्ट गो थ्रू द टेक्स्ट, या अगर आप रिकॉर्डिंग सुन लें पिछले हफ्ते की क्लास की, तो उसमें से भी आपको आइडिया काफी मिल जाएगा. स्टिल यू डू हैव एनी क्वेरी, एनी क्वेश्चन? जी बेटा, है जैसा थर्सडे एंड फ्राइडे दो क्लासेज होती हैं. और बल्कि मैंने आप लोगों को इसके ऊपर शायद एक छोटा सा होमवर्क भी दिया था कि आपने कोई दो तीन इदारों की जरा मिशन स्टेटमेंट निकाल के चेक करना है कि उनकी मिशन स्टेटमेंट क्या कॉम्प्रीहेंसिव है. ठीक है,
अगर आप क्लास में लेट सपोज थोड़ा सा आगे पीछे हो जाते हैं तो प्लीज रिकॉर्डिंग जरूर सुना करें, बल्कि आई वुड स्ट्रांगली रिकमेंड कि क्लास में जब आप ऑनलाइन लेक्चर तो आप ले रहे होते हैं, साथ साथ आप नोट्स भी ले रहे होते हैं, इट इज हाईली रिकमेंडेड कि एज सून एज द क्लास इज ओवर डू लिसन टू द रिकॉर्डिंग व्हेन यू रिवाइज। देखिए ऑनलाइन क्लास का यही तो फायदा है कि आपके पास एक रिकॉर्ड भी आ रहा है साथ साथ रिकॉर्डिंग की शक्ल में, यानी आप यू कैन वेरी क्विकली रेफर बैक टू द वॉइस ऑफ द इंस्ट्रक्टर कि उसने क्या बात की थी और किस कॉन्टेक्स्ट में उसने एग्जाम्पल दी थी। तो ये एक एज है ऑनलाइन की क्लास के बच्चों को, स्टूडेंट्स को, कि दे कैन हैव अ रिपीटिशन ऑफ द लेक्चर एज वेल। स्टेक होल्डर्स के ऊपर बहुत दफा क्वेश्चन आता है पास पेपर्स में भी, अपना बीएम के अंदर, बल्कि जून की अटेम्प्ट में, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। अच्छा, हम हर चैप्टर को खत्म करने के बाद उसके पास पेपर क्वेश्चन साथ ही डिस्कस कर लिया करेंगे। एज सून एज वी आर डन विद एनी चैप्टर, हम उसके पास पेपर क्वेश्चन को साथ साथ रिव्यू किया करेंगे ताकि आपको क्लियर रहे कि इस चैप्टर में से किस पर्सपेक्टिव में क्वेश्चन अपेयर हो चुका। तो स्टेक होल्डर बेसिकली हर वो एंटिटी, हर वो इदारा, हर वो इंडिविजुअल, हर वो ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल जो किसी भी इदारे की एक्टिविटीज से अफेक्ट हो या उसे अफेक्ट करे, मीन्स उसका स्टेक हो उस इदारे के अंदर। स्टेक कहते हैं इंटरेस्ट को। कुछ स्टेक होल्डर का इंटरेस्ट ज्यादा होता है, कुछ का इंटरेस्ट कम होता है। कुछ स्टेक होल्डर जो है वो ज्यादा डिटेल में इन्फ्लुएंस करते हैं इदारे को, कुछ स्टेक होल्डर जो है वो कम इन्फ्लुएंस करते हैं। नहीं, क्रैमिंग, देखिए मैंने शायद लास्ट वीक भी बताया था कि मेमोरी में और क्रैमिंग में फर्क होता है। यह सब मेमोरी में और क्रैमिंग में डिफरेंस होता है। क्रैमिंग है विदाउट कंसेप्चुलाइजिंग, याद करना, रटा मारना। मेमोराइज का मतलब होता है समझ के कंसेप्चुलाइज करते हुए सीक्वेंस को फॉलो करना। बड़ी सिंपल सी एग्जांपल है, अगर बिजनेस एनालिसिस के 8 पॉइंट्स, वो जो उसके 8 एलिमेंट्स हैं, अगर वो आपके जहन में नहीं होंगे तो हाउ वुड यू बी एबल टू एक्सप्लेन देम। आपको पता ही नहीं है कि स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस के 3 पिलर कौन कौन से हैं, या स्ट्रेटेजिक पोजीशन के अंदर हम कौन से फैक्टर्स को रिव्यू करते हैं, एनवायरमेंट को करते हैं, या कैपेसिटी कैपेबिलिटी को करते हैं, या स्टेक होल्डर एक्सपेक्टेशंस को करते हैं, तो आप एक्सप्लेन कैसे कर पाएंगे। कंसेप्चुलाइजेशन के लिए मेमोरी इंपॉर्टेंट है। मेमोरी इज वेरी इंपॉर्टेंट टू कंसेप्चुलाइज, लेकिन कंसेप्चुलाइज किए बगैर सिंपल वर्ड टू वर्ड रट्टा मार लेना, क्रैम करना, दैट इज नॉट इंपॉर्टेंट। और पेपर भी कंसेप्चुअल होता है, ठीक है, पेपर इज ऑल्सो कंसेप्चुअल। तो स्टेक होल्डर्स कौन होते हैं? स्टेक होल्डर्स हर वो इंडिविजुअल, हर वो अपना एंटिटी, हर वो बंदा जो किसी भी इदारे को इन्फ्लुएंस करे। फॉर एग्जाम्पल, आइडियली स्टेक होल्डर माइट इंक्लूड ऑर्डिनरी शेयर होल्डर, द कंट्रोलिंग शेयर होल्डर, फॉर एग्जाम्पल, अदर क्लासेज ऑफ शेयर होल्डर्स आर शेयर होल्डर्स, बॉन्ड होल्डर्स, योर फाइनेंसर्स, इन्वेस्टमेंट कम्युनिटी, योर लेंडर्स, लेंडर्स वो जो आपको पैसा देते हैं लाइक बैंक, योर सप्लायर्स, सप्लायर माइट ऑल्सो बी योर लेंडर्स अगर वो आपको उधार पे चीजें देते हैं, योर कस्टमर्स, देन इंटरनल स्टेक होल्डर्स में कंपनी के डायरेक्टर्स, अदर सीनियर मैनेजर, उसके इंप्लॉइज, अदर मैनेजर, गवर्नमेंट, प्रेशर ग्रुप, ये एक लंबी लिस्ट है स्टेक होल्डर की जिनको हम डिवाइड करते हैं 2 कैटेगरी, बल्कि 3 कैटेगरीज में, इंटरनल स्टेक होल्डर, एक्सटर्नल स्टेक होल्डर एंड कनेक्टेड स्टेक होल्डर। वी हैव 3 कैटेगरीज ऑफ स्टेक होल्डर, हमारे पास 3 कैटेगरीज होती हैं, इंटरनल स्टेक होल्डर, एक्सटर्नल स्टेक होल्डर एंड कनेक्टेड स्टेक होल्डर। इंटरनल स्टेक होल्डर वो होते हैं जो एक इदारे के अंदर होते हैं, अंदर पाए जाते हैं। एक्सटर्नल स्टेक होल्डर वो होते हैं जो एक इदारे की बाउंड्री से बाहर पाए जाते हैं। और कनेक्टेड स्टेक होल्डर वो होते हैं जो एक इदारे के डायरेक्ट डिसीजन मेकर तो नहीं होते लेकिन इदारे को डीपली इन्फ्लुएंस करने के काबिल होते हैं, जैसे मेजर कस्टमर्स, मेजर सप्लायर्स, नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स। दे आर नॉट द मेजर डिसीजन मेकर्स बट दे हैव अ पावर टू इन्फ्लुएंस द डिसीजन, ठीक है ना। सो डिफरेंट स्टेक होल्डर्स के डिफरेंट इन्फ्लुएंसेज होते हैं, डिफरेंट इंपॉर्टेंस होती है, डिफरेंट उनके मकासद होते हैं और उनके डिसीजन भी वेरी करते हैं, ठीक है। और इदारे के लिए ये मैंडेटरी है, ये लाजिम है कि वो स्टेक होल्डर इंटरेस्ट को मैनेज करे। और यही चैलेंज है क्योंकि अक्सर स्टेक होल्डर के इंटरेस्ट कॉन्फ्लिक्टिंग होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कस्टमर को बहुत ज्यादा सर्व करने की तरफ जाएंगे तो इट इज पॉसिबल कि आप अपने ओनर के स्टेक को सेक्रीफाइस कर दें, या अगर आप अपने शेयर होल्डर को ज्यादा सेटिस्फाई करने जाएंगे तो शायद आप अपने कस्टमर के स्टेक को सेक्रीफाई कर दें। तो जहां पे कॉन्फ्लिक्टिंग इंटरेस्ट पैदा होते हैं स्टेक होल्डर्स के,
Wherever conflicting interests of stakeholders are developed, वहां पे फिर stakeholder management एक important role play करने का सिलसिला बन जाता है. Every stakeholder have expectations from the business. Very simple. हर stakeholder अपने level of stake के मुताबिक expect कर रहा होता है, कोई ज्यादा कोई कम. Interest of a stakeholder is directly proportional to expectation of the stakeholder. Very simple. जितना किसी stakeholder का interest ज्यादा होगा उतनी उसकी तवक्कोआत ज्यादा होगी. जितना किसी stakeholder का interest कम होगा उतनी उसकी तवक्कोआत भी कम होगी. Traditional view of corporate governance कहता है कि main stakeholders are your shareholders of the company. ठीक है, उसका board है और probably उसके कुछ key managers हैं. लेकिन आजकल का जो कॉन्सेप्ट है, जो मॉडर्न कॉन्सेप्ट है स्टेक होल्डर का, वो कहता नहीं ऐसा नहीं है. डिफरेंट स्टेक होल्डर ग्रुप्स की डिफरेंट ड्यूटीज और उनके राइट्स होते हैं और इन राइट्स और ड्यूटीज की बुनियाद पे उनकी तवक्कोआत को हम एस्टैब्लिश कर सकते हैं. लाइक कंपनी लॉ वेरीज बिटवीन कंट्रीज बट द राइट्स, ड्यूटी एंड एक्सपेक्टेशन ऑफ द स्टेक होल्डर ग्रुप ऑलमोस्ट रिमेन द सेम. अब ये सिंपल से टेबल में, यू नीड नॉट टू मेमोराइज इट, सिर्फ कंसेप्चुलाइज करना है इसको आपने. लाइक इसको वर्ड टू वर्ड तो आप याद नहीं कर सकते, हाँ एटलीस्ट जनरली कंसेप्चुअली ये पता हो कि हर स्टेक होल्डर का कोई एक आधा राइट क्या होता है और उसकी कोई प्राइम ड्यूटी क्या होती है. फॉर एग्जाम्पल, शेयर होल्डर का राइट है राइट टू वोट, क्योंकि वो जो डायरेक्टर है वो शेयर होल्डर की वोटिंग राइट से आता है. और इनके अदर राइट भी होते हैं, फॉर एग्जाम्पल कंपनी का कॉन्स्टिट्यूशन सेट करते हुए अपना राइट प्रैक्टिस कर सकते हैं. इनकी एक्सपेक्टेशंस क्या है, शेयर प्राइस हाई हो, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट स्टेबल हो, पॉसिबली इनसे कंसल्ट किया जाए डिसीजन मेकिंग से इससे पहले पहले. ठीक है, ये इनके कुछ तवक्कोआत है इनकी. इसी तरह डायरेक्टर्स हैं, डायरेक्टर्स के राइट्स क्या है, इनके पास अथॉरिटी है डिसीजन मेकिंग की, सबसे बड़ा राइट ये है इनका. इनकी ड्यूटी क्या है, इनकी ड्यूटी ये है कि इन्होंने अपनी जिम्मेदारी और ईमानदारी से डिसीजन लेने, लीगल ड्यूटी को पूरा करना है विद ड्यू केयर एंड स्किल. और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैज द ड्यूटी टू गिव लीडरशिप टू द कंपनी, उन्होंने लीड करना है कंपनी. इनकी अपनी एक्सपेक्टेशंस क्या है, इनकी अपनी एडवांसमेंट हो कंपनी में, सैलरी स्टेटस बेहतर हो, रेम्यूनरेशन बेहतर हो ऑब्वियसली. इसी तरह सीनियर मैनेजमेंट का जो ग्रुप है, इनका राइट क्या है, इनका राइट है कि इनके पास एम्प्लॉयमेंट सिक्योर है इनकी, ये इनका राइट है. इनकी ड्यूटी क्या है, इनकी ड्यूटी ये है इन्हें जो टास्क दिया जाए टॉप मैनेजमेंट से, ये उसे फुल डिलीजेंस के साथ, फुल यू नो मोटिवेशन के साथ उसे कैरी करे. और इनकी भी तवक्कोआत मोर और लेस वही है जो इनकी है, एडवांसमेंट हो, स्टेटस मिले, रेम्यूनरेशन मिले. और प्लस एक एडिशनल इनकी तवक्को है कि इनको भी डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व किया जाए, जब कंपनी के क्रिटिकल डिसीजन लिए जाए तो दे शुड ऑल्सो बी अ पार्ट ऑफ इट. इसी तरह सीनियर मैनेजर के बाद देखें जो मिडल मैनेजर्स हैं, फॉर एग्जाम्पल जो आपके दूसरे मैनेजर थे, उनके भी अपने कुछ जाती उनके राइट्स होते हैं, उनकी भी कुछ तवक्कोआत होती है. फॉर एग्जाम्पल एम्प्लॉयज, एम्प्लॉयज की तवक्कोआत क्या है, जॉब सिक्योरिटी हो, करियर प्रोग्रेस हो उनका, उन्हें अच्छी वर्किंग कंडीशंस दी जाए, ये उनकी ये उनके राइट्स हैं, ये उनकी एक्सपेक्टेशंस है बेसिकली. कस्टमर की तवक्कोआत क्या होती है, क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट बेहतर हो जो कस्टमर परचेज कर रहे हैं. सप्लायर के तवक्कोआत क्या है, उसे टाइम पे किया जाए, स्ट्रॉन्ग एंड गुड बिजनेस रिलेशनशिप बिल्ड हो सप्लायर के साथ. जो जनरल कम्युनिटी है जो आप जिसमें आप ऑपरेट करते हैं, इनकी तवक्कोआत क्या है कि कंपनी एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करेगी उनके इलाके में, कंपनी इन्वेस्ट करेगी उनके एरिया में तो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी बढ़ेगी. जनरल पब्लिक की जो आपसे तवक्कोआत है वो क्या है कि आप एक एनवायरमेंटल फ्रेंडली बिजनेस को एनकरेज करेंगे, ये सीएसआर है आपकी. हमारी कॉर्पोरेट सोशल, ये बात याद रखें कि हमारी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी इज ऑलवेज डेवलप टू मीट द एक्सपेक्टेशंस ऑफ जनरल पब्लिक एंड यू नो गवर्नमेंट. हमारी जो सीएसआर है, जो हमारी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसके अल्टीमेट बेनिफिशियरी जनरल पब्लिक होती है. जैसे एनवायरमेंटल फ्रेंडली बिजनेस क्रिएट करना, जैसे बिजनेस एक्टिविटीज को इस लेवल पे लेके आना कि आपका जो बिजनेस है वो एनवायरमेंट के साथ बेहतर वे में इंटरेक्ट कर सके. कुछ स्टेक होल्डर के पास पावर कम होती है, कुछ के पास पावर ज्यादा होती है. किसी स्टेक होल्डर के पास जब पावर होती है तो वो इन्फ्लुएंस कर सकता है डिसीजन मेकिंग को अपनी एक्सपेक्टेशन को पूरा करवाने के लिए. फॉर एग्जाम्पल एम्प्लॉयज के पास पावर होती है व्हेन दे हैव हायर लेवल ऑफ स्किल
or when it is difficult to replace the employees, तो फिर उस वक्त employees जो है वो किसी भी way में अपनी बात मनवा सकते हैं. इसी तरह power of communities ये होती है कि वो complain कर सकते हैं इदारे के लिए, वो government policies जो है उनको implement करवाने पर मजबूर कर सकते हैं इदारे को. इसी तो ये जनरल पब्लिक की, लोकल कम्युनिटी की पावर है. गवर्नमेंट की पावर ये होती है कि गवर्नमेंट आपके ऊपर टैक्स इंपोज कर सकती है. गवर्नमेंट की पावर ये होती है कि गवर्नमेंट आपके बिजनेस को एनवायरमेंटल फ्रेंडली बनाने के लिए अपना रोल प्ले करती है. सो दिस इज द पावर ऑफ द गवर्नमेंट. सो ऑल ऑफ दीज आर द डिफरेंट सेट ऑफ पावर विच आर प्रैक्टिस फ्रॉम डिफरेंट सोर्सेज. अच्छा, कुछ जो पावर सोर्सेज है वो इदारे के अंदर पाई जाती है और कुछ पावर सोर्सेज इदारे के बाहर पाई जाती है. फॉर एग्जाम्पल, शेयर होल्डर के वोटिंग राइट्स इंटरनल सोर्स ऑफ पावर है. सीनियर मैनेजर्स के डिसीजन मेकिंग इंटरनल सोर्स ऑफ पावर है. एम्प्लॉयज की पावर, ट्रेड यूनियन और स्टाफ एसोसिएशन की पावर, ये सारे इंटरनल सोर्सेज ऑफ पावर है. ये तमाम सोर्सेज ऑफ पावर जो है दे कैन अफेक्ट द डिसीजन मेकिंग विद इन द एंटिटी. ये डिसीजन मेकिंग को इन्फ्लुएंस करती है. आती कहां से है? फॉर्मल डिसीजन मेकिंग प्रोसेस से ये पावर प्रैक्टिस होती है. और सबसे इंपॉर्टेंट पावर का जो सोर्स है वो है पोजीशन. जितनी बड़ी पोजीशन उतनी ज्यादा पावर. अंडरस्टूड? जितनी स्ट्रॉन्ग पोजीशन उतनी स्ट्रॉन्ग पावर. ये अंडरस्टूड है कि कभी भी एक मिडिल लेवल मैनेजर की पावर सीनियर मैनेजर से ज्यादा नहीं हो सकती. ये अंडरस्टूड है कि कभी भी एक सीनियर मैनेजर की पावर डायरेक्टर से ऊपर नहीं हो सकती. अच्छा, एक और सोर्स होती है पावर की, करिश्मा, पर्सनल क्वालिटीज, द वे यू इन्फ्लुएंस अदर्स बेस्ड ऑन योर पर्सनैलिटी. एक और सोर्स होती है पावर की, कंट्रोल ओवर स्ट्रेटेजिक रिसोर्स, जैसे एम्प्लॉयज है. अब एम्प्लॉयज के जो स्किल्स हैं ये उनका रिसोर्स है और एम्प्लॉयज के पास ये पावर है कि वो अपने उस रिसोर्स को इदारे को दें या ना दें. ठीक है, तो ये तमाम चीजें इंटरनल सोर्सेज को डिफाइन करती हैं पावर की, नॉलेज और स्किल्स. कोई अभी बात होगी. कंट्रोल ओवर एक्सेस टू द एंटिटीज एनवायरमेंट, किस हद तक आप एंटिटी के एनवायरमेंट को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, मार्केटिंग मैनेजर इस पावर को प्रैक्टिस करते हैं बिकॉज दे आर द वन हु नो द कस्टमर बेस्ट. और ये कहते हैं जी कि अगर हम नहीं होंगे आपके इदारे में तो आपका इदारा नहीं चलेगा. किसी सो पावर की डिफरेंट सोर्सेज हैं जो इंटरनल डिफरेंट स्टेक होल्डर्स प्रैक्टिस करते हैं. हाँ, पावर की इंटेंसिटी वेरी करती है. द इंटेंसिटी ऑफ पावर वेरीज. और यही इंटेंसिटी आपको बताती है कि आपने किस स्टेक होल्डर को कितनी अहमियत देनी है. क्योंकि ये तो मुमकिन नहीं है कि हर स्टेक होल्डर को आप इक्वल इंपॉर्टेंस दें. इट इज एंटायरली नॉट पॉसिबल दैट यू आर गिविंग इक्वल इंपॉर्टेंस टू ईच स्टेक होल्डर. तो फिर स्टेक होल्डर को आपने कितनी इंपॉर्टेंस देनी है ये प्योरली डिपेंड करता है उसकी डिग्री ऑफ पावर के ऊपर. अभी आगे जाके देखते हैं मेंडेलोज मैट्रिक्स के अंदर. बड़ा मशहूर मॉडल है मेंडेलोज मैट्रिक्स, बीएमबीएस में भी आया हुआ है और बीएम के अंदर भी आता है, मेंडेलोज पावर इंटरेस्ट मैट्रिक्स. अच्छा, एक्सटर्नल स्टेक होल्डर्स किस किस्म की पावर को प्रैक्टिस करते हैं, उनका इन्फ्लुएंस कहां से आता है. एक्सटर्नल स्टेक होल्डर का इन्फ्लुएंस आता है, फॉर एग्जाम्पल, गवर्नमेंट आपको लीगली बाउंड करती है. ये गवर्नमेंट का एक सोर्स ऑफ पावर है. कस्टमर की पावर क्या है? कस्टमर परचेज नहीं करेगा आपका प्रोडक्ट. डिपेंडेंस ऑफ एंटिटी किसी कस्टमर पे अगर ज्यादा है तो ये उसके पास उसकी पावर बढ़ जाएगी. या डिपेंडेंस ऑफ एंटिटी अगर किसी सप्लायर पे ज्यादा है तो उसकी पावर बढ़ जाएगी. इसी या फिर फॉर एग्जांपल, नेटवर्क ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, सप्लाई चेन नेटवर्क आपके जो है वो कितने रिस्ट्रिक्टेड है, उनकी पावर ग्रो कर जाएगी. या आपका कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्टर जिसके बगैर आपका काम नहीं हो सकता, उसके पास कितना नॉलेज है, कितना स्किल है, ये उसकी पावर है. तो एक्सटर्नल स्टेक होल्डर भी डिफरेंट सोर्सेज ऑफ पावर को प्रैक्टिस करते हैं. बट अगेन द सेम कॉन्सेप्ट अप्लाइज, पावर वेरीज बेस्ड ऑन डिग्री ऑफ इंटरेस्ट. पावर वेरी करती है डिग्री ऑफ इंटरेस्ट की बुनियाद पर. और जिनकी पावर कम है उनको आप निग्लेक्ट करते हैं, जिनकी पावर ज्यादा है उनको आप पहले सेटिस्फाई करते हैं. जैसे गवर्नमेंट की पावर बहुत ज्यादा है, गवर्नमेंट चाहे तो आपका बिजनेस दो दिन में बंद करवा दे, ताले लगवा दे, तो गवर्नमेंट को आप पहले सेटिस्फाई करेंगे बिफोर सेटिस्फाइंग एनी अदर स्टेक होल्डर. ठीक है ना, एक्सटर्नली. तो किस स्टेक होल्डर को कैसे सेटिस्फाई करने, किस स्टेक होल्डर को किस तरह से मैनेज करने,
इसके लिए हम डिस्कस करते हैं मेंडेलोस पावर इंटरेस्ट मैट्रिक्स. वी डिस्कस अ मॉडल नेम्ड एज स्टेकहोल्डर मैपिंग. स्टेकहोल्डर मैपिंग इज बेसिकली अ मॉडल दैट हेल्प ऑर्गेनाइजेशंस टू अंडरस्टैंड दैट हाउ शुड दे मैनेज देयर डिफरेंट स्टेकहोल्डर ग्रुप्स, देयर पावर एंड देयर एक्सपेक्टेशन. इसके लिए हम लोग एक स्टेकहोल्डर मैप डेवलप करते हैं. वी डेवलप अ स्टेकहोल्डर मैप. इट्स अ वेरी सिंपल डायग्राम, 2x2 की एक डायग्राम है. एक तरफ पावर है, एक तरफ इंटरेस्ट है. इसे हम पी आई मैट्रिक्स भी कहते हैं, पावर इंटरेस्ट मैट्रिक्स. दिस आल्सो नोन एज पी आई मैट्रिक्स, दैट इज पावर इंटरेस्ट मैट्रिक्स. मेंडेलोस मैट्रिक्स भी कहलाती है. जो लोग बीएमबीएस पढ़ के आए हैं उनको एंटायरली ये वाला मॉडल थर्ड चैप्टर में मिला होगा. 0 to 10 की आप एक स्केल डिफाइन करते हैं और इसके ऊपर आप इंटरेस्ट और पावर को एस्टैब्लिश करते हैं. जैसे डायग्राम देखें, दिस इज वेयर इट इज हियर. एक्स एक्सिस पे इंटरेस्ट है और वाई एक्सिस के ऊपर पावर है. स्केल फ्रॉम 0 to 10 एंड 0 to 10. 0 मीन वीकेस्ट, 10 मीन स्ट्रॉन्गेस्ट. इसी तरह 0 मीन वेरी लो इंटरेस्ट एंड 10 मीन वेरी हाई इंटरेस्ट. एंड 5 इज द मिडिल पॉइंट. तो ऐसे स्टेक होल्डर जिनकी पावर 0 to 5 के दरमियान है और जिनका इंटरेस्ट भी 0 to 5 के दरमियान है, इनके लिए हम एक स्ट्रेटजी इस्तेमाल करते हैं मिनिमल एफर्ट की. दीज आर द स्टेक होल्डर हु आर गिवन लीस्ट इंपॉर्टेंस. दीज आर द स्टेक होल्डर हु आर केप्ट एट द एंड. इनको आप अखीर पर रखते हैं. बाकी सारे स्टेक होल्डर को मैनेज करने के बाद आप इन पे आते हैं. ऐसे स्टेक होल्डर जिनका इंटरेस्ट तो हाई है, इंटरेस्ट उनका 5 to 10 के दरमियान है, लेकिन पावर उनकी जो है वो लो है, पावर उनकी 0 to 5 के दरमियान है, ये वो स्टेक होल्डर जिनको आप इन्फॉर्म्ड रखते हैं. यानी दे हैव हायर लेवल ऑफ इंटरेस्ट इन द कंपनी बट दे डू नॉट हैव एनी डायरेक्ट इन्फ्लुएंस ऑन द कंपनीज डिसीजन. पावर कम है लेकिन इंटरेस्ट बहुत ज्यादा है, तो दे आर कीप इन्फॉर्म्ड. एग्जाम्पल के तौर पर एक कंपनी डाउन साइजिंग करने जा रही है. अ कंपनी इज गोइंग टू डाउन साइज देयर ऑपरेशन. डाउन साइजिंग का मतलब होता है स्क्वीज करना अपने ऑपरेशन को, ले ऑफ करना, इंप्लॉइज को फारिग करना, नौकरी से निकालना. तो अ कंपनी इज गोइंग टू डाउन साइज देयर ऑपरेशन. एक इदारा अपने ऑपरेशन को डाउन साइज करने जा रहे हैं और दे हैव डिसाइडेड टू ले ऑफ, लेट्स से, और टू फायर अराउंड 100 एम्प्लॉइज. अब ये वो डिसीजन है जिसके अंदर इंटरेस्ट ऑफ स्टेक होल्डर बहुत ज्यादा है. एम्प्लॉइज विल बी वेरी मच इंटरेस्टेड ऑब्वियसली इन दिस डिसीजन क्योंकि उनका करियर, उनकी जॉब इसके साथ मुंसलिक है, लेकिन उनके पास पावर नहीं है. दे डोंट हैव एनी पावर टू इन्फ्लुएंस द डिसीजन. तो दे शुड बी केप्ट इन्फॉर्म्ड. उनको आपने इन्फॉर्म्ड रखना है, उनको आपने इन्फॉर्म्ड रखना है. हाँ जी बिल्कुल साहब. हर ये जो पॉइंट साइन किए गए ये जजमेंट बेसिस पे. एग्जैक्टली. मतलब 5 to 10 का मतलब है कि कहीं पर भी फॉल करे वो इंटरेस्ट हाई ही होगा. तो चाहे आप 8 कह दें, 7 कह दें, 6 कह दें, इतनी वेरिएशन तो आपके डिसीजन को इन्फ्लुएंस नहीं करेगी. हाँ अगर आप वेरिएशन बहुत ज्यादा है तो फिर ज्यादा जजमेंटल होना पड़ेगा आपको कि कौन सा पर्टिकुलर स्टेक होल्डर कितना इंटरेस्ट शो करता है या कितनी पावर रखता है. ठीक है. सो कीप इन्फॉर्म्ड इज द स्ट्रेटजी फॉर द स्टेक होल्डर हु हैव हाई इंटरेस्ट बट हैव लो पावर. अच्छा इसका ऑपोजिट है, लो इंटरेस्ट बट हाई पावर. इंटरेस्ट लो है लेकिन पावर हाई है. जी अब इससे आता हूं. इसके ऊपर आपकी जनरल पब्लिक, मिनिमल एफर्ट में जनरल पब्लिक आपकी, इंटरेस्ट भी लो है. जी एग्जैक्टली. अब बात साहब ये इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों किस्म के स्टेक होल्डर में हम अप्लाई कर रहे हैं. नूर खान, मिनिमल एफर्ट के एग्जाम्पल है जनरल पब्लिक, लीस्ट इंटरेस्ट एंड लीस्ट पावर. तो इन्हें आप एंड में रखते हैं हमेशा. अच्छा की सेटिस्फाइड भी आते हैं. ऐसे स्टेक होल्डर दोज हू हैव लो इंटरेस्ट बट दे हैव वेरी हाई पावर. इंटरेस्ट लो है लेकिन पावर बहुत ज्यादा है. फॉर एग्जाम्पल आपके की सप्लायर्स हैं, आपके कुछ की सप्लायर्स हैं, दे आर नॉट इंटरेस्टेड कि आपके डिसीजंस क्या हैं, आपके इंटरनल मैकेनिज्म क्या हैं, उन्हें नहीं पता. उनका इंटरेस्ट मिनिमम है लेकिन उनकी पावर हाई है बिकॉज दे आर द ओनली सप्लायर्स हु कैन सप्लाई यू विद द रिक्वायर्ड प्रोडक्ट. सो इनको आपको फिर सेटिस्फाइड रखना पड़ता है. कीप सेटिस्फाइड, टाइम पे करें इनके साथ अपने जो रिलेशनशिप है वो बेहतर रखें. ये आपके की सेटिस्फाइड वाले स्टेक होल्डर्स होते हैं, दोज हु हैव लो इंटरेस्ट बट वेरी हाई पावर.
इवन एट टाइम्स कस्टमर भी यहां पे फॉल कर जाते हैं, कुछ आपके कस्टमर भी यहां पे आ जाते हैं जिनका कोई खास इंटरेस्ट नहीं है इदारे की एक्टिविटीज के अंदर, इदारा इंटरनली क्या काम कर रहा है उसका इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन पावर ज्यादा है। और सबसे क्रिटिकल एरिया स्टेक होल्डर का, सबसे इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर होता है आपका की प्लेयर। द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर कैटेगरी इज नोन एज की प्लेयर, हाई पावर एंड हाई इंटरेस्ट। की प्लेयर्स में आते ही है आपकी सीनियर मैनेजमेंट, डायरेक्टर्स, शेयर होल्डर्स, स्पेशली मेजर शेयर होल्डर्स जिन्हें आप कंट्रोल्ड शेयर होल्डर्स भी कहते हैं, मेजोरिटी शेयर होल्डर्स, ठीक है, ये वो लोग होते हैं जिनके पास हाई इंटरेस्ट भी है और हाई पावर भी है। ठीक, सो बेसिकली रिकमेंडेड कोर्स ऑफ एक्शन फॉर द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर इज इंडिकेटेड इन दिस क्वाड्रेंट ऑफ द मैट्रिक्स। करना क्या है आपने, की स्टेक होल्डर आर दोज हु हैव कंसिडरेशन ऑफ हाई पावर एंड हाई इंटरेस्ट, सो दे आर द वंस हु मस्ट बी गिवन द मोस्ट इंपॉर्टेंट। अच्छा, फिर एक और इंपॉर्टेंट फिनोमिना, कंट्री टू कंट्री, कल्चर टू कल्चर स्टेक होल्डर इंफ्लुएंस वेरी करेगा। सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर स्पेशली फॉर MNCs, मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन जो होती हैं, उनके लिए ये वाला पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। लाइक एक इदारा पाकिस्तान में ऑपरेट कर रहा है और एक इदारा अमेरिका में ऑपरेट कर रहा है। अब पाकिस्तान के अंदर चूंकि एक अलग मैकेनिज्म है ऑपरेशन का, यहां का कल्चर और है, तो यहां के स्टेक होल्डर को मैनेज करना एक अलग अंदाज होगा, और वही कंपनी है, वही उसके ऑपरेशन है, लेकिन अगर वही कंपनी अमेरिका में ऑपरेट कर रही है तो अमेरिका में उनके लिए स्टेक होल्डर मैनेजमेंट एक एंटायरली डिफरेंट वे में होगी। तो स्टेक होल्डर इन्फ्लुएंस जो है आपका, ये कल्चरल कॉन्टेक्स्ट पे भी डिपेंड करता है, इट ऑल्सो डिपेंड्स ऑन द कल्चरल कॉन्टेक्स्ट, स्पेशली इट्स अ चैलेंज फॉर मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन, इट्स अ चैलेंज फॉर मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन कि वो कैसे अपनी एक्टिविटीज को मैनेज करेंगी। एनी क्वेश्चन सो फार, अभी तक कोई सवाल, यहां तक कोई क्वेश्चन स्टेक होल्डर के हवाले से? जस्ट गिव मी 5 मिनट्स, सवा ना होने वाले हैं, 9:20 पे हम इंशाल्लाह इसको फ्री करते हैं क्लास को, ठीक है? शवासब नमाज की ब्रेक का कह रहे हैं, तो विल जस्ट कंटिन्यू फॉर 5 मोर मिनट्स एंड वील वाइज इट अप। कौन करता है स्टेक होल्डर मैपिंग? अ वेरी गुड क्वेश्चन साहब, टॉप मैनेजमेंट करती है। जिन लोगों ने मैनेज करना होता है स्टेक होल्डर को वो करते हैं, और वो कौन होते हैं? वो टॉप मैनेजमेंट होती है, जो डिसीजन मेकर होते हैं। आइडियली बोर्ड होता है आपका, जो कॉर्पोरेट गवर्नेंस में लोग इन्वॉल्व होते हैं, दे आर द वंस हु मैनेज दिस स्टेक होल्डर मैपिंग करते हैं, ठीक है? अच्छा जी, स्ट्रेटजीज एक इदारे की, अभी जैसे हमने डिफाइन किया था, ये हमने अभी वैसे पहले डिस्कस कर लिया है, एक क्विक रिव्यू करते हैं, बस आखिरी टॉपिक है आज के डिस्कशन का। कल इस छोटा सा पार्ट है फ्यूचर बेसिंग, वो डिस्कस करके कल इस चैप्टर के पास पेपर क्वेश्चन को डिस्कस करके इंशाल्लाह कल हम जंप करेंगे अपने एनवायरमेंट के सब्जेक्ट पे, एनवायरमेंट के टॉपिक के ऊपर, दैट इज सेकंड चैप्टर, ठीक है? तो कल की क्लास में फ्यूचर बेसिंग प्लस पास पेपर क्वेश्चन ऑफ द फर्स्ट चैप्टर एंड देन वी विल बी जंपिंग ऑन द एनवायरमेंट पोर्शन। स्ट्रेटजी दो, ये शॉर्ट क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है, एक दो तीन नंबर का शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है। इंटेंडेड स्ट्रेटजी इज द वन दैट इज पार्ट ऑफ योर प्लान, जो आपके प्लान का हिस्सा होती है। इमरजेंट स्ट्रेटजी इज द वन दैट इज नॉट अ पार्ट ऑफ प्लान, ये प्लान का हिस्सा नहीं होती, नॉट अ पार्ट ऑफ प्लान, ठीक है? इंटेंडेड स्ट्रेटजी को आप पहले प्लान करते हैं थ्रू अ फॉर्मल प्रोसेस ऑफ प्लानिंग। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो है वो इसको बकायदा अप्रूव करते हैं, ये काम हमने करना है, ठीक है जी? और फिर वो उस प्लान को एग्जीक्यूट करते हैं एज अ कमिटमेंट, उसको वो फिर लेके चलते हैं साथ, और कंटिन्यूअली चेंजिंग एनवायरमेंट में वो उसको फिर एग्जीक्यूट करते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो आपने प्लान बना लिया है यू विल स्टिक टू इट, यू विल स्टे फोकस्ड ऑन इट, नो नॉट एट ऑल। पर्टिकुलरली जब एक इदारा डायनामिक एनवायरमेंट में काम करता है, कंटिन्यूअली चेंजिंग बिजनेस एनवायरमेंट में काम करता है, तो फिर उसके जो स्ट्रेटजीज है उसे चेंज करनी पड़ती है। अच्छा क्वेश्चन कर रहे हैं जी फैसल साहब, Why interest above excess then lower? I couldn't get the question. सवाल दोबारा पूछें। सर ये मैं पूछना चाहता हूँ कि
एक्स एक्सिस जो होता है वो नीचे होता है, ये मेंटली में वो ऊपर की शिफ्ट हो गया है वो। अच्छा चले, ये आप उसकी फॉर्मेशन पे बात कर रहे हैं, यू आर टॉकिंग अबाउट द फॉर्मेशन। ये जो मॉडल फ्रेमवर्क जो भी डेवलप करते हैं ना, ये उनकी अपने इंटरेस्ट पे होता है कि वो फ्रेमवर्क को किस तरह बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ये मेंडलो की पावर इंटरेस्ट मैट्रिक्स देखें, तो है तो ये एक्स एक्सिस ही, इसको आप नीचे भी लिख सकते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि ये जीरो ऊपर क्यों है और ये टेन नीचे क्यों है। स्केल जो होता है आपका वो इस तरह से होता है ना, जीरो टू टेन और जीरो टू टेन। तो सवाल ये होना चाहिए था आपका कि ये जीरो ऊपर क्यों है और ये टेन नीचे क्यों है। ये एक्स एक्सिस तो चाहे ऊपर मेंशन करें या यहां मेंशन करें, इसका जवाब ये है कि जो भी इंडिविजुअल, जो भी डेवलपर, अच्छा आप भी जब ये डायग्राम पेपर में बनाएंगे तो इसी तरह बनाएंगे। ये बात ध्यान में बिठा लें कि जब आप किसी ऑथर के नाम से कुछ कोट करते हैं, मतलब मेंडलोस पावर इंटरेस्ट मैट्रिक्स एंटायरली गलत हो जाएगी अगर आप इंटरेस्ट यहां पर रख देंगे और पावर यहां पर रख के आप इसे कहेंगे लो और हाई, और आप इसे कहेंगे वीक एंड स्ट्रॉन्ग, और आपका मतलब यह है कि जी हमने चारों खाने तो पूर कर दिए हैं, ठीक है ना, मतलब हाई इंटरेस्ट बट लो पावर, कीप इनफॉर्म, हाई इंटरेस्ट एंड स्ट्रॉन्ग पावर की प्लेयर, लो इंटरेस्ट बट हाई पावर की सेटिस्फाइड, और मिनिमल एफर्ट। देखने में तो कुछ नहीं हुआ, सिर्फ स्वैपिंग हुई है ना खानों की, सेल स्वैप कर दिया आपने, लेकिन ये सवाल बिल्कुल गलत है आपका। अब बिग क्रॉस विल बी देयर, जब आप किसी भी ऑथर के नाम के साथ कोड करते हैं उसका मॉडल, यू हैव टू मेक श्योर दैट द मॉडल इज एंटायरली ड्रॉन टू द स्केल। अब उसने यहां पे जीरो क्यों लिया है, यहां पे टेन क्यों लिया है, ये वो बेहतर जाने, ठीक है, क्योंकि आइडियली ये एक्सिस के ऊपर फॉल नहीं कर रहा, ये एक आर्बिट्ररी स्केल है, इट इज एन आर्बिट्ररी स्केल, द स्केल इज नॉट फॉलिंग ऑन अ स्पेसिफिक एक्सिस, ये एक आर्बिट्ररी स्केल है, ठीक है, इसलिए ये नॉट अ बिग डील, बट यू हैव टू मेक श्योर कि आपने इसी को फॉलो करना है, आपने ये मेक श्योर करना है कि आपने इसको फॉलो करना है। यू गॉट योर आंसर सर? इसमें पॉजिटिव रिलेशन है इंटरेस्ट और स्टेक होल्डर इंटरेस्ट में, या नेगेटिव रिलेशन है? मेरा क्वेश्चन असल में ये है, इंटरेस्ट और स्टेक होल्डर इंटरेस्ट पॉजिटिव रिलेशनशिप। ओके जी, सो इंटेंडेड स्ट्रेटेजी इज अ स्ट्रेटेजी दैट इज फॉर्मली अप्रूव्ड चॉइस। इमर्जेंट स्ट्रेटेजी वो स्ट्रेटेजी है जो इमर्ज होती है विदाउट फॉर्मल अप्रूवल। इसी एग्जाम्पल मैं इस तरह से दिया करता हूं कि आप अपने घर से ट्रेवल करते हैं अपने ऑफिस या कहीं पे भी किसी भी डेस्टिनी की तरफ, तो यू डेली टेक अ स्पेसिफिक रूट, आप रोज एक रूट लेके जाते हैं, आप रोज एक रास्ता अडॉप्ट करते हैं, ठीक है। अच्छा, लेट्स से कि आपने कभी नहीं सोचा कि अगर कभी आपके रूटीन के रास्ते पे ट्रैफिक ब्लॉक हो या कोई अपना हिंड्रेंस हो तो आप कौन सा रास्ता अडॉप्ट करें। अच्छा, लेट्स से वन डे यू लेफ्ट योर हाउस टू रीच द ऑफिस और पता लगा कि आपका जो रूटीन का रास्ता है वहां पर ट्रैफिक ब्लॉक है, नाउ व्हाट, अब क्या करेंगे, अब रियल टाइम डिसीजन क्या लेंगे। इमरजेंस स्ट्रेटजी इज अ रियल टाइम डिसीजन एंड यू आर फेस्ड विद डिफरेंट चैलेंजेस ऑफ द एनवायरमेंट, तो फिर आप किस किस्म के रिस्पॉन्सेज देते हैं, फिर आप किस तरह से रिस्पॉन्ड करते हैं ताकि आप रियल टाइम में अपने आप को अपडेट कर सकें। फॉर एग्जाम्पल, मेनी कंपनीज इन द पास्ट फ्यू ईयर हैव डेवलप्ड ई बिजनेस फॉर सेलिंग देयर प्रोडक्ट ऑन द इंटरनेट। हालांकि हो सकता है आज से 10 साल पहले उनके स्ट्रेटेजिक प्लानिंग प्रोसेस में ये चीज ना हो, लेकिन इतनी जल्दी एनवायरमेंट चेंज हुई है, इतनी जल्दी माहौल बदला है कि अब अगर आप ऑनलाइन सेल नहीं करते, if you do not have an e-commerce, if you do not have an online selling portal, you are nowhere in the market. तो अगर किसी कंपनी ने अपना डाउन द लेन 10 साल का प्लान डिफाइन किया होगा तो शायद 10 साल पहले ये उनके प्लान का हिस्सा ना हो, लेकिन रियल टाइम एनवायरमेंट को रिएक्ट करते हुए, रियल टाइम एनवायरमेंट को रिस्पॉन्ड करते हुए उन्हें यह करना पड़ा, दे हैड टू डू इट। ये होती है इमरजेंट स्ट्रेटजी। इमरजेंट स्ट्रेटजी को डिफाइन करता है बॉयस, ये सिर्फ पढ़ने की हद तक है, आपने रटा नहीं मारना, कभी ये सवाल नहीं आएगा कि बॉयस ने कैसे डिफाइन किया इमरजेंट स्ट्रेटजी को। देयर विल बी नो क्वेश्चन आस्किंग यू दैट हाउ बॉयस डिफाइंड इमरजेंट स्ट्रेटजी। तो जस्ट अंडरस्टैंडिंग के लिए,
कि ऑर्गेनाइजेशन वाइड प्रोसेस ऑफ इंक्रीमेंटल एडजस्टमेंट, ये कीवर्ड है, दिस इज द कीवर्ड, इंक्रीमेंटल एडजस्टमेंट, एडजस्टमेंट किस चीज की तरफ, एनवायरमेंट की तरफ, दैट कैन नॉट बी डिसर्न्ड और एंटिसिपेटेड, जिसे आप फोरकास्ट नहीं कर सकते. एंटिसिपेशन का मतलब होता है फोरकास्ट करना, पहले सेंस कर लेना थ्रू प्रायर डेटा एनालिसिस, इमर्ज, उभरना. तो इमर्जेंट स्ट्रेटजी होती ही वो है जो रियल टाइम में सामने आती है, जो डिफरेंट रेस्पॉन्सेज के तौर पे सामने आती है टू डिफरेंट इवेंट्स एज दे अकर. जो जो इवेंट्स अकर होंगे आपकी इमर्जेंट स्ट्रेटजी जो है वो ग्रो करके सामने आएगी, उभर के सामने आएगी. ठीक है, व्हेन एनवायरमेंटल चेंज और टर्बुलेंस इज हाई, ऑटोमेटिकली इमर्जेंट स्ट्रेटजीज को आप डिसेंट्रलाइज कर देते हैं, आप लोगों में छोड़ देते हैं कि उन्हें जहां लगे, जो रेलेवेंट लगे, वो अपने मुताबिक किसी भी स्ट्रेटजी को एग्जीक्यूट कर सकते हैं. ये एक फैक्ट है कि जब एनवायरमेंट बहुत ज्यादा चैलेंजिंग होती है, जब एक एनवायरमेंट बहुत ज्यादा टर्बुलेंट होती है, तो हम इमर्जेंट स्ट्रेटजी के डिसीजंस फिर लोअर लेवल या मिडिल लेवल मैनेजर तक छोड़ देते हैं. ठीक है ना, ताकि वो बेहतर तौर पे एनवायरमेंट को समझते हुए, उसको सेंस करते हुए रियल टाइम डिसीजन मेकिंग को बेहतर कर सके. ठीक है, और इससे फिर एक और फायदा भी ये होता है कि इंडिविजुअल्स की इनोवेशन सामने आती है, उनकी एंटरप्रेन्योरियल स्किल सामने आती है. ठीक है, तो ये इमर्जेंट स्ट्रेटजी के बेनिफिट्स हैं, दीज आर द की बेनिफिट्स ऑफ इमर्जेंट स्ट्रेटजी. तो डेफिनेशन की हद तक, दो नंबर या तीन नंबर के क्वेश्चन की हद तक ये आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं इमर्जेंट और इंटेंडेड स्ट्रेटजी का क्वेश्चन. जनाब यहां तक कोई क्वेश्चन हो किसी के माइंड में, एनी क्वेश्चन सो फार? जी क्लियर है जी एवरीबॉडी? अगर क्वेश्चन आता है स्टेक होल्डर के रिगार्डिंग तो हाउ शुड वी, नहीं इतना इनडेप्थ सवाल नहीं आएगा साहब जी, कभी भी ये सवाल नहीं आएगा कि आप स्टेक होल्डर को पॉइंट असाइन करके मैपिंग करें. इट इज नियर टू इम्पॉसिबल कि ऐसा क्वेश्चन आए, लेकिन इन केस अगर ऐसा क्वेश्चन आ भी जाता है तो फिर आप सब्जेक्टिवली और रूल ऑफ थंब अप्लाई करें ना, फिर आप नोट कर लें विषय कि कम्युनिटी, जनरल पब्लिक, ये आइडियली मिनिमल एफर्ट में जाते हैं, तो इनका इंटरेस्ट का स्कोर भी लेस देन 5 होगा, इनका पावर का स्कोर भी लेस देन 5 होगा. आपके कस्टमर्स, आपके सप्लायर्स, आपके लेंडर्स, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, ये वो है जो फॉल करते हैं हाई पावर बट लो इंटरेस्ट. गवर्नमेंट, गवर्नमेंट का भी हाई पावर लो इंटरेस्ट होता है. ठीक है, इनका जो पावर का स्कोर होगा वो 5 से ज्यादा होगा, इंटरेस्ट का स्कोर अब 5 से कम होगा. इसी तरह आपके एम्प्लॉइज फॉर एग्जाम्पल ये फॉल करते हैं, की प्लेयर्स में शेयर होल्डर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, सीनियर मैनेजर्स हैं. तो जनरली आप स्टेक होल्डर्स को एलोकेट करें डिफरेंट सेल्स में एंड देन ट्राई टू सी कि आप उसे कैसे हैंडल करना है, कैसे उसे आपने अपना अटेम्प्ट करना है. ठीक है जी, ओके. और कोई क्वेश्चन? अच्छा, आप लोगों के जो जो कोई दोस्त अहबाब भी एनरोल्ड है अगर इस कोर्स में, तो आई वुड स्ट्रांगली सजेस्ट, मेरे पास जो लिस्ट है व्हाट्सएप के ग्रुप पे जी, जो इसका जो टेबल है ना उसके जो एक्सेस हैं वो तो आपको मेमोराइज ही करने हैं ऑब्वियसली. ठीक है ना, कीप इन्फॉर्म्ड में एम्प्लॉइज, इंटरनल स्टेक होल्डर्स आपके जो हैं वो आपके कीप इन्फॉर्म में, ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स फॉर एग्जांपल कीप इन्फॉर्म में जाएंगे, एम्प्लॉइज कीप इन्फॉर्म में जाएंगे. ठीक है, ये आपके कीप इन्फॉर्म के स्टेक होल्डर्स. सर वी मे कॉल it as a classification under the four heads. Yes, yes, you may call it as a classification of stakeholder under these four heads. आप उसे बिल्कुल कह सकते हैं. Okay. Okay जी. I was telling कि मेरे पास जो WhatsApp का group है उसमें माशाल्लाह जो students strength है that is I guess more than 40. लेकिन class के अंदर जो स्टूडेंट्स हैं दे आर वेरी लो इन नंबर, नॉट मोर देन 15-16, लास्ट वीक भी यही नंबर था मैक्सिमम. सो इट इज माय हम्बल एडवाइस टू एवरीबॉडी, हर एक को मेरी ये हम्बल एडवाइस है कि आपके जो दोस्त अहबाब एनरोल्ड हैं इस सब्जेक्ट में उनको ये बताएं कि रिकॉर्डिंग ले लेना काफी नहीं है. फैसल ये आपका नंबर मैं उसे दे देता हूँ कोऑर्डिनेटर को, शी विल डेफिनेटली एड इट. तो सिर्फ रिकॉर्डिंग ले लेना काफी नहीं है, यू हैव टू प्रेजेंट, बी प्रेजेंट इन द क्लास. ठीक है,
और जो डेफिनेटली डिस्कशन या जो बेहतर अपना अंडरस्टैंडिंग क्लासमेट्स के साथ इंटरेक्टिव मोड में होगी वो डेफिनेटली आपकी इंडिविजुअली रिकॉर्डिंग को सुनते हुए नहीं हो सकती. ठीक है सर, आई हैव अ क्वेश्चन. आई हैव अ क्वेश्चन. जी जी सर, द वाइड प्रोसेस ऑफ इंक्रीमेंटल एडजस्टमेंट टू एनवायरमेंट. हाँ जी. सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इंक्रीमेंटल हियर. इंक्रीमेंटल का मतलब ये है कि आपने एक स्ट्रेटजी को एस्टेब्लिश किया और वो स्ट्रेटजी आपको लग रहा है कि कामयाब नहीं हो रही. अब उस स्ट्रेटजी को एंटायरली डिस्कार्ड करके नई स्ट्रेटजी बनाना एक समझदारी वाला डिसीजन नहीं है. उसी स्ट्रेटजी में कोई चेंज लेके आए. फॉर एग्जाम्पल, मैंने जो अभी अपना एग्जाम्पल कोट की थी प्राइस कम करने की, एक इदारा जो है वो डिसाइड करता है कि वो अपनी 20% प्राइस को रिड्यूस करके वो डबल कर लेंगे अपनी मार्केट की सेल्स को. अच्छा, जब वो देखते हैं कि उन्होंने 20% प्राइस कम की और पहले महीने में कोई बड़ा प्रॉमिसिंग रिस्पॉन्स नहीं आ रहा मार्केट का, नाउ वॉट टू डू. अब दोबारा प्राइस को ओरिजिनल लेवल पे ले आना तो कंप्लीट डिजास्टर है, वो तो एक मुकम्मल तबाही है. तो इंक्रीमेंटल अप्रोच का मतलब ये होगा कि वो 20% तो वही मेंटेन करें, उसमें कुछ और चेंज लेके आए. इसे कहते हैं इंक्रीमेंटल एडजस्टमेंट. फॉर द पॉइंट. सो वी मे कॉल इट द इमर्जेंस ऑफ न्यू मिशंस फॉर द अचीवमेंट्स ऑफ द गोल. यू कैन नेवर कॉल इट इमर्जेंस ऑफ न्यू मिशन. मिशन तो बड़ी तोप चीज है, तो बड़ी ब्रॉड चीज है. मिशन तो कभी चेंज होता ही नहीं आपका. हाँ, इमर्जेंस ऑफ न्यू टैक्टिक्स टू अचीव अ डिजायर्ड गोल. इमर्जेंस ऑफ न्यू टैक्टिक्स. So we may call it a techniques. Haan, new techniques. Exactly. New tactics. New techniques कह सकते हैं कि आपका जो goal है वो पूरा होना चाहिए और अगर आपकी planned strategy काम नहीं कर रही तो फिर emergent strategy should work. ठीक है. चलो, इन contents को please review कीजिएगा. एक और important tip है आपके लिए. हैदर साहब, ये जो आपका इशू है ना, ये टेक्निकल इशू है और ये मेरी थोड़ी सी नॉलेज से बाहर है. मैं जो यहाँ पे जो कोऑर्डिनेट करता है ना जाहिद, मैं उसे आपका प्रॉब्लम बता देता हूँ तो वो आपके साथ फिर डिस्कस कर लेगा कि आप क्या कर सकते हैं कि आपके मोबाइल ऐप के ऊपर आपको आवाज सुनाई दे. ठीक है. यस सर. सर, एक एक पॉइंट है जो मैं करना चाह रहा हूँ कि पास पेपर्स को तो जब टॉपिक एंड पर हम यानी चैप्टर के एंड पर हम डिस्कस कर लेंगे. जी जी. तो मेरी ये सजेशन है या एक ऑब्जर्वेशन है, अगर इसको कोई भी हम जैसे सब टॉपिक्स हम एक चैप्टर में सब टॉपिक्स पढ़ते हैं. जी जी. तो उसके हवाले से अगर जब एंड हम कर रहे हैं तो आगे जा रहे हैं तो उसी वक्त ही कोई एक शॉर्ट कमेंट कर लिया जाए किसी एग्जामिनर इसी चीज को इस तरीके से. तो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे अभी तक हमने वो बिल्कुल क्रिटिकल थिंकिंग अभी तक जो हमने टॉपिक पढ़े हैं उसमें से बीएमएस चेंज स्कीम में अभी वाहिद एक सवाल आया है रिसेंटली मिशन स्टेटमेंट के ऊपर, तो वो तो मिशन पढ़ाते हुए मैंने आपको वहीं पर रेफर कर दिया था कि दिसंबर 2016 में मिशन स्टेटमेंट में सवाल आया था. सवाल क्या था, पर्पज ऑफ मिशन स्टेटमेंट का क्वेश्चन. ठीक है, वो तो मैंने लास्ट वीक भी ब्रीफ किया था, इस वीक भी मैंने आपको ब्रीफ किया. यस सर, वो वही मैंने इस तरीके से अपनी जो मेरी बुक है मैंने साथ उसके समर का वो रेफरेंस लिख लिया. बिल्कुल, इसमें आया हुआ है. बिल्कुल ठीक है. तो इसी तरीके से क्रिटिकल थिंकिंग साथ साथ वो सजेस्ट करते हैं इस तरीके से पूछ सकता है. बिल्कुल ठीक है. साथ साथ तो मैं आपको बता भी देता हूँ कि एग्जामिनर इस सवाल को कैसे पूछ सकता है. डेफिनेटली, या क्योंकि इट इज पॉसिबल कि शायद मेरे भी जेन से एकदम स्किप हो जाए कि ये सवाल पास पेपर में कब आया था, तो मैंने इसीलिए उसका फिर एक फॉर्मल 15-20 मिनट का इवेंट रख लिया हर चैप्टर के बाद, कि हर चैप्टर के बाद टॉपिक बाय टॉपिक देख लेंगे कि इसमें से कौन कौन सा क्वेश्चन पास पेपर में किस किस तरह अपीयर हुआ है. तो वो एक कॉम्प्रिहेंसिव एक बर्ड आई व्यू भी आपको मिल जाएगा पूरा. जी, अब आ रही है आवाज. जी, अब आ रही है. हाँ जी, तो मैं ये कह रहा हूँ कि एक तो वो हम साथ साथ तो हम डिस्कस कर ही लेते हैं, लेकिन एक फिर वो कॉम्प्रिहेंसिव जो रिव्यू होगा ना चैप्टर के पास ऊपर क्वेश्चन का, वो कुछ इस तरह भी बेहतर हो जाएगा आपके लिए कि आपको ये पता लग जाएगा कि पूरे चैप्टर में से कौन कौन सा टॉपिक अब तक अपना इवेलुएट हो चुका और कौन कौन सा नहीं हुआ. ठीक है. यस सर.
इंशाल्लाह हम और दूसरा हाँ जी सर सेकेंडली ये कि जो टॉपिक वाइज क्वेश्चन है पास पेपर्स में एक तो है ना हमारी रिवीजन किट उसमें तो चले कुछ क्वेश्चंस हैं बट ये जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन आ चुके हैं टॉपिक वाइज तो वो काइंडली अगर मूडल पर जैसे हम टॉपिक पढ़ते जा रहे हैं तो वो अपलोड हो जाए टॉपिक वाइज तो हम वो करवा सर वो हम कर लेंगे तो साथ साथ फिर ये हो जाएगा ठीक है जी थैंक यू सर चलो थैंक यू सो मच जी सो नाइस ऑफ यू फॉर बीइंग हियर आप लोग बिल्कुल जा सकते हैं जी इंशाल्लाह सी यू टुमारो कल इंशाल्लाह 8 बजे मिलेंगे दोबारा और कल इस चैप्टर को वाइंड अप करके इसके इंशाल्लाह पास्ट पेपर क्वेश्चन को ठीक है थैंक यू सो मच चले मैं टिप कल बता दूंगा ठीक है कोई नहीं वी कैन होल्ड इट सी यू अल्लाह हाफिज़